Let me start with my introduction. So, myself Sachin Mohite, and I'm working in education sector for like last almost 15 years. Started with a small NGO, and then slowly shifted into education completely. और फिर तब से मैं एजुकेशन सेक्टर में काम करता हूँ. एंड देन स्पेसिफिकली मेरा एरिया ऑफ रिसर्च एक्टिव सिटीजनशिप इसके ऊपर है कि जहाँ पे हम लोग बच्चों को स्पेसिफिकली थ्रू स्कूल्स एक्टिव सिटीजन्स कैसे बना सकते हैं, उसके लिए क्या क्या करना चाहिए, उसके ऊपर लार्जली मेरे रिसर्च फोकस होते हैं. और फिर उसके साथ में ही मैं बच्चों के साथ में अलग अलग पेडागॉजीज कैसे यूज करनी है उसके ऊपर भी काफी काम करता हूँ. बच्चों को किस तरह से पढ़ाना चाहिए, किस तरह से एंगेजिंग एक्टिविटीज करनी चाहिए, उसके ऊपर मेरा काफी काम है. तो हम लोग डिस्कशन स्टार्ट करते हैं. जितने भी पार्टिसिपेंट्स हैं उनके साथ में वी विल कंटिन्यू द डिस्कशन. ओके, एंड देन स्लोली पीपल विल कीप जॉइनिंग. सो हम स्मॉल ग्रुप है, तो मैं बाकी लोगों से भी थोड़ा सा एक इंट्रोडक्शन अगर मिल जाए तो देन इट विल बी इजियर फॉर मी टू इंटरैक्ट. सो कोई और शेयर करना चाहेगा? Somebody would like to introduce. हाँ जी. I'm Fajlina Mohammed Reza. Working on a private institution, primary teacher. अच्छा. Oh great. So you're a primary teacher. And then how old is your child? My child 3 years old and other 9 years old, two boys. Okay. So one 9 year and the other one is 3 years old. 3 years. Oh, great! It's a perfect age group. Good. So you are teaching in primary section and also you have your own child. So that's perfectly fine. Yes. And that I guess like these sessions will benefit you in both the ways. So for your professional life and for personal life as well. Great. Yes. Anybody else is there who would like to introduce? Shakila ji, do you want to introduce yourself? Okay, let's do one thing. We will continue, and then as we start interacting, that time if you feel comfortable, you can share. And then I am very sure like others are also joining, so slowly they can also introduce. So let's not waste too much of time and then directly start with the session today. So what are we discussing today? I'll just very briefly introduce the topic and then slowly we'll go through the each and every slide and we'll try to understand it in better depth. So today's topic is about exploration visits, and then it's something I consider it's a prime important activity, I would say. Obviously others are really important, those are essential, but like exploration visits, this it's kind of an activity where all kind of learning, all kind of development happen at the same time. So I give it a prime importance in that sense. So it's like essential. It's something like you must have heard about Kalpavruksha as a word, right? What Kalpavruksha suggests, Kalpavruksha is basically something which is like one thing which help our body in many ways. So we call that particular tree as Kalpavruksha. I consider like exploration visit as something of that sort. It is very important. It help you learn, help you teach many things at the same time. Rather, children explore themselves, all those things, right? So hum log एक्सप्लोजन विजिट पे आज बात करने वाले हैं. इसका मेरे हिसाब से काफी इम्पोर्टेंस है. बट बिफोर एंटरिंग इन द एक्सप्लोरेशन विजिट्स, आई जस्ट वांट टू डिस्कस समथिंग वेरी बेसिक, एंड दैट इज अबाउट द वेरियस एस्पेक्ट्स टू लुक टुवर्ड्स लर्निंग, टू लुक टुवर्ड्स एजुकेशन इन जनरल. ओके, एंड लेट मी क्विकली स्टार्ट विथ समथिंग दैट इज वेरियस थियरीज, वेरियस एस्पेक्ट्स विच पीपल यूज to understand learning or education. And there are various perspectives.
So one is behaviorism. You must have heard about this word, and specifically somebody who is coming from the school background, उन्होंने surely सुना होगा ये तीन चार more recognized perspective. There are many, but these are like these are few of the theories which are like always in discussion. So one is behaviorism, the other is cognitivism. Okay, next is connectivism. But today we are largely going to discuss about the constructivism. So what is constructivism? Constructivism is, in a very simple word, it means that our knowledge basically build on our earlier experiences. So none of our knowledge, okay, none of the concepts we understand are actually just directly coming to our mind. Those are basically connected to our earlier experiences. We do have few things which we experienced earlier, which we know earlier, and then the new concepts we try to connect with the earlier experiences, and that is how our knowledge is getting developed. The knowledge is getting built in our mind, okay? And that basic that perspective is called constructivism. Now, when we say that everything is built on the earlier experiences, then what it essentially mean? It essentially mean that we need to have earlier experiences. The more experiences you have, the more knowledge you can build, the more knowledge you can develop, right? तो हमें सबसे पहले करने की क्या जरूरत है कि we need to make sure जो अपने बच्चे हैं, उनको जितने जल्दी, जितना ज़्यादा experiences हम लोग दे पाए, उतना अच्छा है, right? Then how we will make sure that our child is getting experiences? What different things we can do for that? Okay? Obviously, we do lot of interaction with our children. We spend good time with them. We tell them story. Okay, we do n number of things for children to get the experiences. Okay, to understand the concepts, and then we slowly keep building on that. Okay, but I consider that all these indoor activities do have their own limitation. Those are restricted in some or the other way, because like simply if I tell you that go and tell somebody about the particular concept, the way like we are doing today. So somebody asked me to speak about exploration visit. Now that is one particular concept I am trying to explain to the audience today. Now if you try to understand that aspect, then what are we basically doing? So basically in a limited time span, I'll be discussing about one particular idea. Now it is difficult for you to talk about one concept in general. Okay, so you need basically you basically need lot of ideas, you basically need lot of time. आपको बहुत ज़्यादा time span चाहिए, different ideas चाहिए एक ही चीज़ बताने के लिए, okay? तभी बच्चे वो सारी चीज़ें समझ पाएंगे, तभी बच्चे उन सब concept से connect हो पाएंगे, ठीक है? तो हमें basically constructivism ये perspective लेना है, तो हमें सबसे पहले experiences बच्चों को देने हैं. वो experiences indoor possible है, बट वो हम लोग उस लेवल पे नहीं दे सकते, इसलिए उन्हें आउटडोर अगर हम लोग लेके जा पाए तो वो बहुत आसानी से बहुत सारे कंसेप्ट, बहुत सारे आइडियाज, बहुत सारे एक्सपीरियंसेस एट द सेम टाइम ले सकते हैं, ठीक है? तो इसलिए मुझे लगता है कि अगर हम लोग कंस्ट्रक्टिविज्म इस पर्सपेक्टिव से देखते हैं तो एक्सप्लोरेशन विजिट ये एक प्राइम इम्पॉर्टेंट चीज है, ठीक है? आई ऑलरेडी एक्सप्लेन अबाउट कंस्ट्रक्टिविज्म, तो मैं इस डेफिनेशन में थ्योरेटिकल डिस्कशंस में नहीं जाता हूँ. But let me very quickly discuss about one aspect, and that is about like how we build knowledge using constructivism. So it's basically one perspective which is trying to share ki hum log knowledge kaise develop karte hain. So knowledge construction basically is tarah se hota hai. Hum log sabse pehle kuch experiences lete hain, theek hai? We go, we interact with people, we interact with the environment, aur jab hum log us environment ke sath mein interact kar rahe hain, तो उस दरमियान हमें काफी सारे एक्सपीरियंसेस आते हैं, एंड दोज आर सिंक्ड इन आवर ब्रेन, वो हमारे ब्रेन में स्टोर हो जाते हैं, ठीक है? अब वो सारे एक्सपीरियंसेस तो है, बट लाइक वी कीप रिफ्लेक्टिंग ऑन दैट कि ऐसे क्यों हुआ होगा, या ऐसा हो सकता था क्या, हम लोग और अलग तरीके से क्या कर सकते थे, ठीक है? तो हम लोग काफी सारे उस जो एक्सपीरियंसेस थे उसके ऊपर रिफ्लेक्ट करते हैं, और आपने देखा होगा कि बच्चे जो भी हो चुका है उस बारे में काफी सवाल पूछते हैं कि हम लोग कहाँ गए थे, क्यों गए थे, क्या कर रहे थे, हम लोग वहां पे फिर से जाएंगे क्या, ठीक है? बच्चों का मेमोरी स्पैन काफी ज्यादा नहीं होगा, वो अगर
आप 6 महीने पहले वाली चीजें पूछोगे तो वो शायद से उनको याद नहीं होगी, बट इफ यू हैव इमीडिएट एक्सपीरियंसेस 2-3 दिन तक उनके दिमाग में वही ये सारी चीजें चलती रहती है. सो बेसिकली दे आर रिफ्लेक्टिंग ऑन व्हाट हैज हैपेंड रिसेंटली. और अगर वो एक्सपीरियंसेस इंटेंस है, जैसे अगर वो चल रहे और गिर जाते हैं, तो वो सारी एक्सपीरियंसेस उनके लिए बहुत ज्यादा मायने रखते हैं और उसके ऊपर बच्चे ज्यादा सोचते हैं, उसके बारे में ज्यादा रिफ्लेक्ट करते हैं. ठीक है, और एट द सेम टाइम उस रिफ्लेक्शन के बाद में उनके कुछ कंसेप्ट फॉर्म होते हैं. जैसे मैंने गिरने के बारे में बताया, तो उन्हें ये पता चलता है कि अगर मैं बाहर जा रहा हूँ और अगर बीच में कुछ पत्थर है, कुछ स्टोन है, एंड देन अगर मेरा लेग उसके ऊपर लगता है, मेरा पैर अगर उसे लगता है, तो मैं गिर सकता हूँ. नाउ दिस इज वन पर्टिकुलर कंसेप्ट दे आर फॉर्मिंग. दे आर अंडरस्टैंडिंग रिस्क. ठीक है, मुझे किस चीज के बारे में प्रिकॉशंस लेनी चाहिए, ये उन्हें स्लोली पता चल रहा है. एंड नाउ व्हाट दे डू, नेक्स्ट टाइम जब वो फिर से वो सिचुएशन में आएंगे, तो वो उस चीज को टेस्ट करेंगे, उस सिचुएशन को फिर से समझेंगे, और तब उनको रीअश्योर हो जाएगा कि मैं अगर इस सिचुएशन में हूं तो मैंने थोड़ा सा खुद को संभाल के चलना है. मैं इस रास्ते में जाता हूं तो मुझे यहाँ पे रिस्क है, मैं यहाँ पे गिर सकता हूँ. तो बेसिकली दिस इज हाउ कंस्ट्रक्टिविज्म वर्क. सो इट स्टार्ट विद द एक्सपीरियंसेस, देन यू रिफ्लेक्ट, देन यू बेसिकली फॉर्म सम सर्टेन कॉन्सेप्ट, एंड देन यू रीचेक दोस कॉन्सेप्ट. सो दैट इज बेसिकली अ साइकिल व्हिच कंटिन्यूअसली रनिंग इन आवर माइंड. नाउ एज आई सेड अर्लियर, कि अगर हमें ये इस तरह से अगर नॉलेज बिल्ड हो रहा है, या अगर बच्चों के लिए लर्निंग मॉडल है, तो उसके अंदर सबसे पहली जो चीज है, दैट इज अबाउट एक्सपीरियंसेस. हमें बच्चों को रिच एक्सपीरियंसेस देने हैं, हमें बच्चों को इस सिचुएशन में डालना है कि जहां पे उन्हें रोज के जिंदगी में जो हो रहा है उससे कुछ अलग देखने के लिए मिले, कुछ अलग एक्सपीरियंस करने के लिए मिले, कुछ अलग सिचुएशंस में उनको हमें डालना है. कुछ चीजें हम लोग पर्पसफुली करते हैं, प्लान करके करते हैं, बट कुछ चीजें जब हम लोग बेसिकली आउटडोर जा रहे हैं, एक्सप्लोरेशन विजिट्स कर रहे हैं, तब उस सिचुएशन में कुछ चीजें अपनी आप हो जाती है, क्योंकि वो एनवायरनमेंट उस तरह से है. हम लोग बेसिकली एक ओपन एनवायरनमेंट में घूम रहे हैं, तो वहां पे वेरी ऑब्वियस के बच्चों को हमने जो प्लान किया उसके आगे जाके बहुत सारी चीजें एक्सपीरियंस करने के लिए मिलने वाली है. तो मेरे लिए ये ऐसा लगता है कि मेरे हिसाब से कि वो एक्सप्लोरेशन विजिट्स या आउटडोर विजिट्स आर वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि इंडोर या आप हर एक चीज प्लान करके नहीं कर सकते. कुछ चीजें हैं कि जो शायद से बच्चों को अननोन सिचुएशंस को डील करने के लिए प्रिपेयर करना भी एक अपनी जिम्मेदारी है. तो वो प्रिपरेशन इस एक्सप्लोरेशन विजिट्स की वजह से, आउटडोर विजिट्स की वजह से करना पॉसिबल है. ठीक है, तो अभी तक हमने ये देखा कि कंस्ट्रक्टिविज्म क्या है, और कंस्ट्रक्टिविज्म के पर्सपेक्टिव से अगर देखते हैं तो लर्निंग मॉडल क्या है, और अगर वो लर्निंग मॉडल के हिसाब से बच्चों को कुछ सिखाना है, कुछ पढ़ाना है, कुछ बताना है, तो हमारे लिए एक्सप्लोरेशन विजिट बहुत इंपॉर्टेंट है. ठीक है, अब हम लोग स्लोली आगे बढ़ते हैं. तो एक्सप्लोरेशन विजिट्स में क्या क्या डेवलपमेंट होती है, मैंने बताया तो कि काफी रिच एक्टिविटी है, बट एक्सप्लोरेशन विजिट्स में एग्जैक्टली होता क्या है? तो मेरे ख्याल से ये कुछ डेवलपमेंट है जो यू कैन टेक ग्रांटेड, यू कैन कंसिडर कि ये तरह का डेवलपमेंट बच्चों के साथ में होगा ही जब आप लोग एक्सप्लोरेशन विजिट करोगे. इसके आगे भी काफी सारी चीजें हो सकती है, बट ये तो मिनिमम डेवलपमेंट पॉसिबल है, जिसके अंदर सबसे पहला है फिजिकल डेवलपमेंट. सो फिजिकल डेवलपमेंट इज वेरी इंपॉर्टेंट, वो मेरे ख्याल से आप इजीली अचीव कर सकते हो अगर आप बच्चों को आउटडोर एक्सपोजर विजिट्स के लिए लेके जाते हो. ठीक है, तो वो ऑब्वियसली डिपेंड करता है वेरियस एक्टिविटीज पे. अगर आप ट्रेकिंग के लिए लेके जा रहे हो तो वहाँ फिजिकल एक्टिविटीज ज्यादा होगी. आप अगर इनडोर या ऐसी सिचुएशन, ऐसी जगह पे लेके जा रहे हो कि बच्चों को जहाँ पे ज्यादा घूमने के लिए चांस नहीं मिलेगा, तो वहाँ पे शायद से फिजिकल डेवलपमेंट कम होगा, बट फिजिकल डेवलपमेंट जरूर होगा, क्योंकि बच्चों को ग्रॉस मोटर स्किल, फाइन मोटर स्किल, लोकोमोटिव स्किल्स, ये सारी चीजें उस विजिट्स के दरमियान मिलने वाली है. तो आपके लिए वो आउटडोर एक्सपोजर विजिट्स फिजिकल डेवलपमेंट के लिए एक रेडी अपॉर्चुनिटी क्रिएट करके देने वाला है. सेकंड इज कंसेप्ट फॉर्मेशन. मैंने कंसेप्ट फॉर्मेशन का साइकिल अभी डिस्कस किया, तो मेरे ख्याल से वो कंसेप्ट फॉर्मेशन जो है वो यहाँ पे बहुत अच्छे से होगा, क्योंकि आप बाहर लेके जा रहे हो, बच्चों को बहुत बार अपॉर्चुनिटी मिलेगा कि उनके जो फॉर्म्ड कंसेप्ट है उनको रिविजिट करने का. जैसे वेरी सिंपल थिंग, आप कहीं भी जा रहे हो तो रस्ते पे शायद से आपको फोर व्हीलर्स दिखेंगे, तो बच्चों के लिए फोर व्हीलर से
आगे बहुत सारी चीजें समझने लायक है, जैसे कुछ कार हो सकती है, कुछ बड़ी बस हो सकती है, कुछ टेम्पो ट्रैवलर हो सकती है, ठीक है। तो बच्चों के लिए सिर्फ फोर व्हीलर से आगे जाके उसके अंदर भी जितने सेग्रीगेशंस है वो पता चलने का अपॉर्चुनिटी आप क्रिएट कर सकते हो जब आप आउटडोर विजिट के लिए जाते हो। तो इस तरह से जितने भी कंसेप्ट है वो बच्चों को बहुत आसानी से धीरे धीरे पता चलते हैं। उनको डायरेक्शंस के बारे में पता चलता है, उनको रोड्स के बारे में पता चलता है कि किस तरह से हम लोग कहाँ से जा सकते हैं, बच्चों को ट्रांसपोर्ट फैसिलिटीज के बारे में पता चलता है। बच्चों को एन नंबर ऑफ थिंग्स आप इंट्रोड्यूस करा सकते हो अगर आप आउटडोर विजिट्स के लिए बच्चों के साथ में जा रहे हो, क्योंकि इट्स लाइक आई वुड से इट्स लाइक ओपन स्कूल के जहाँ पे आपको हर एक चीज देखने के लिए मिलेगा, बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज मिलेंगे, ठीक है। सेकंड थर्ड इंपॉर्टेंट थिंग, लैंग्वेज डेवलपमेंट के लिए एक आउटडोर एक्सप्लोर विजिट इसेंशियल है, क्योंकि आपको क्या चाहिए, व्हाट यू नीड, यू बेसिकली नीड टू टॉक विद चिल्ड्रन, ठीक है। अभी अब मैं आपको घर में बोलूं कि आपको आज बच्चों के साथ में बस इस पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट के बारे में डिस्कस करना है, तो आप क्या करोगे, तो आप बेसिकली जाके बच्चों को बताओगे कि ये बस है, ठीक है, उसके बारे में तीन चार चीजें बोल सकते हो, ठीक है। बट आपको अगर बच्चों को बस के बारे में बहुत ज्यादा बताना है तो यू नीड टू टेक देम आउटडोर, you need to tell them like this is bus, this is how we travel in it, this is how it sound, okay, usko horn hota hai, okay, it has destinations, it start from one place, it goes to other place, so you can basically talk a lot about language when you are doing the exposure visits, okay, just give me a minute. Really sorry. Yeah, so we were discussing about language development. Now let's come to social development. So outdoor visits can give you give our child an opportunity to interact with people. ठीक है, normally हम लोग जब घर में होते हैं या even though people are going children are going to hobby centers or kindergartens, even in within that environment, I consider the social interactions are normally not matured. Or those are repetitive. You meet same people again and again. Okay, but if you want to see the development of your children, then you need to make them interact with people of various kind, who are coming with different background, who are wearing different clothes. Okay, who speak different language. तो आपको basically इस तरह से opportunity create करनी है कि उनको अलग-अलग लोगों से interact करने का मौका मिले, and then only the social development is possible. तो इस पर्टिकुलर एक्सपोजर विजिट की वजह से वो एक अपॉर्चुनिटी आप क्रिएट करते हो। इफ यू आर गोइंग टू सर्टेन प्लेसेस, देन यू बेसिकली मेक देम इंटरैक्ट विद अदर पीपल। इफ दे आर लाइक लुकिंग एट समबडी, जस्ट टेल देम लाइक दिस इज अंकल, अगर वो कुछ पर्टिकुलर काम कर रहे हैं तो यू एक्सप्लेन अबाउट दैट पर्टिकुलर प्रोफेशन, टेल देम कि वो क्या होता है, एंड देन आस्क चिल्ड्रन टू टॉक टू दोज इंडिविजुअल्स। ओके, इसमें थोड़ा सा रिस्क इन्वॉल्व है जिस बारे में हम लोग थोड़ा आगे जाके डिस्कस करेंगे, बट फॉर नाउ आई जस्ट वांट टू एम्फसाइज ऑन दिस पर्टिकुलर पॉइंट, सोशल इंटरेक्शंस बहुत इसेंशियल है। एंड देन लास्टली इमोशनल डेवलपमेंट। नॉर्मली व्हेन यू टेक एनीबडी, जस्ट नॉट चिल्ड्रन बट इवन व्हेन वी गो आउट ऑफ अवर कम्फर्ट जोन, वी बेसिकली हैव अप्स एंड डाउन्स इन अवर इमोशंस। ओके, जैसे मुझे खुद का एक्सपीरियंस, लाइक फर्स्ट टाइम व्हेन आई वेंट टू सिंगापुर, फर्स्ट टाइम व्हेन आई वेंट टू यूएसए, फर्स्ट टाइम व्हेन आई वेंट टू यूके, देयर वाज लाइक काइंड ऑफ अ डिस्कम्फर्ट। ओके, एक इमोशनल चैलेंज बेसिकली फील होता है, यू फील लोनली, यू डोंट हैव पीपल टू इंटरेक्ट विद। ओके, सो बेसिकली यू गो थ्रू वेरियस इमोशनल अप्स एंड डाउन्स। आपको एक काफी अलग अलग इमोशंस उभरते हैं जब आप लोग कुछ नए एनवायरनमेंट में जाते हो, तो सिमिलरली बच्चे के लिए तो ये और भी ज्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है कि जहाँ पे वो एक अलग एनवायरनमेंट में जाते से ही बच्चे को बहुत ज्यादा इमोशंस डेवलप होने लगते हैं। सो दे समटाइम्स में फील हैप्पी अगर एक उनके लिए बहुत कंफर्टेबल बहुत अच्छा एनवायरनमेंट है, तो समटाइम्स दे में फील फियर अगर they are not happy with the people, they don't know exactly what is happening out there. तो इन सब सिचुएशन के वजह से they may feel fearsome as well.
सो बेसिकली इस तरह से वेरियस इमोशंस जनरेट होते हैं जब आप उनको उनके कंफर्टेबल एनवायरमेंट से बाहर लेके जाते हैं। तो नाउ इट बिकम इसेंशियल फॉर यू टू गिव देम अपॉर्चुनिटी टू एक्सपीरियंस वेरियस इमोशन, वन थिंग। सेकेंडली, उस पर्टिकुलर इमोशनल वेव से उन्हें रिकवर होना भी जरूरी है। ओके, दे शुड बी इन पोजिशन टू कम बैक फ्रॉम दैट इमोशनल डिस्टर्बेंसेस। तो वो भी अपॉर्चुनिटी आप लोग एक्सपोजर विजिट्स के दरमियान बच्चों को देते, ठीक है? तो मेरे ख्याल से दिस थिंग्स आर वेरी इंपॉर्टेंट, ओके? एंड दिस काइंड ऑफ डेवलपमेंट्स यू कैन अचीव थ्रू एक्सपोजर विजिट्स। एंड नाउ स्पेसिफिकली फोकसिंग ऑन आउटडोर एक्सपोजर विजिट्स, ठीक है? आई कंसीडर एवरीबॉडी इज कंफर्टेबल अंटिल नाउ, लेट्स ट्राई टू अनफोल्ड दिस एस्पेक्ट्स, ठीक है? मैंने अभी तक एक हायर लेवल पे बताया कि क्या क्या पॉसिबिलिटीज है, कि किस चीज चीजों का डेवलपमेंट हो सकता है। लेट्स ट्राई टू अंडरस्टैंड इट इन नेक्स्ट लेवल ऑफ डेप्थ, कि क्या क्या पॉसिबल है। तो व्हेन आई मेंशन फिजिकल डेवलपमेंट, देन आई ऑलरेडी मेंशन के ग्रॉस फाइन मोटर स्किल हो सकते हैं, और काफी वेरियस स्किल्स विच आर रिक्वायर्ड, स्पेसिफिकली बॉडी मूवमेंट्स जो बहुत इसेंशियल है बच्चों के लिए, वो आउटडोर विजिट्स के दरमियान काफी अच्छे से डेवलप होते हैं। सेकेंड थिंग इज अबाउट दी कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम। सो बेसिकली बच्चे घूमेंगे, जंप करेंगे, बहुत दूर तक रनिंग करेंगे, या ऐसे काफी वेरियस एक्टिविटीज उस एक्सपोजर विजिट के दरमियान होती है, नोइंगली एंड अनोइंगली एज वेल, ठीक है? वी डोंट नो, बिकॉज लाइक एज अ एडल्ट वी डोंट रियलाइज कि बच्चों के लिए वो कितना इंपॉर्टेंट है, बच्चों के लिए वो कितना स्ट्रेसफुल भी हो सकता है, क्योंकि दे आर नॉट एक्सपोज टू लॉन्ग वॉक्स। सो टुडे इट्सेल्फ लाइक वी वेंट फॉर अ ट्रेक, नाउ बच्चों के लिए इट्स अ फर्स्ट एक्सपीरियंस, ओके? तो उस दरमियान बच्चों का फिजिकल डेवलपमेंट अपने आप होता है। सेकेंड थिंग इज स्ट्रॉन्ग इम्यून सिस्टम। आई कंसिडर लाइक लास्ट टू पॉइंट्स आर वेरी इसेंशियल। सो बेसिकली वॉट इज इम्यून सिस्टम? सो वन आस्पेक्ट टू डेवलप इम्यून सिस्टम इज वी गिव देम वैक्सीनेशन। वैक्सीनेशन क्या करता है? वैक्सीनेशन इज बेसिकली इंट्रोड्यूसिंग द माइक्रोब्स या जो भी वायरसेस होते हैं वो बच्चों के बॉडी में इंट्रोड्यूस करते हैं, एंड देन बॉडी स्टार्ट रिएक्टिंग टू इट, ठीक है? अब उस रिएक्शंस की वजह से बेसिकली वी डेवलप एंटीबॉडीज जो उस वायरस को कंट्रोल करेंगे, उस वायरस को स्प्रेड नहीं होने देंगे। सो ऑल दोस थिंग्स आर बेसिकली डन थ्रू आवर इम्यून सिस्टम। तो इम्यून सिस्टम बिल्ड होने के लिए हम लोग वैक्सीनेशंस करते हैं, बट देयर आर नेचुरल वेज टू डेवलप दैट इम्यून सिस्टम, एंड दैट इज योर एक्सपोजिंग चाइल्ड टू वेरियस द एनवायरमेंट। जब बच्चे बाहर के एनवायरमेंट जाएंगे, वहां की सांस लेंगे, इस कंट्रोल एनवायरमेंट से बाहर जाएंगे, तो वहां पे इम्यून सिस्टम अपने आप डेवलप होता है, ठीक है? एंड देन वन थिंग इज अबाउट लाइक द लास्ट पॉइंट इज दे गेट इंटरेक्शन विद माइक्रोब्स। सो ऑल दोस थिंग्स आर इसेंशियल आई कंसीडर के बच्चों के साथ में उनके इम्यून सिस्टम बिल्ड हो रहा है, उनको लोकोमोटिव फिजिकल डेवलपमेंट कंप्लीटली हो रहा है, उनके हर एक पार्ट लाइक कार्डियोवास्कुलर सिस्टम इंटायरली डेवलप हो रहा है। So from that perspective, I consider physical development एक positive direction में move होता है। बच्चों को काफी सारी चीजें challenges लेने की भी इस particular activities की वजह से opportunity मिलती है, ठीक है? We'll very quickly run through these few slides because I just want to reserve some time for discussing the activities, ठीक है? तो एक next point social development। Social development as already mentioned, interactions बहुत जरूरी है, तो वो एक interactions अचीव होते हैं। बच्चों को रिस्क के बारे में पता चलता है, ठीक है? इंटरेक्शंस आर रिस्की इन सम ऑफ द वे, ठीक है? जैसे कि हमें बच्चे को यह बताना बहुत जरूरी है कि एवरी एडल्ट माइट नॉट बी सेफ, यू कैन नॉट इंटरेक्ट विद एवरी इंडिविजुअल, फ्यू ऑफ देम माइट बी फ्रेंडली, ओके, बट it is not always safe, you need to understand, you need to judge people, aur bachcho ke andar wo agar develop karna hai to uske liye parents ka agenda ye hota hai ki parents basically kisi anjaan vyakti se unko interact karne hi nahi dete, and I consider that's a very wrong thing, kyunki aap aise kabhi bhi nahi kar paoge, it's not possible, on the longer run you cannot stay in home, ठीक है? बच्चों को कहीं ना कहीं कभी ना कभी अकेले बाहर निकलना है, ठीक है? तो उन्हें आप अगर लोगों से दूर रखोगे तो वो पॉसिबल नहीं है। आपको बच्चों को लोगों से इंटरेक्ट करवाना है, बट उनके साथ में ये एक चीज डेवलप होनी चाहिए कि वो कौन
कैसा है, उसके साथ में बात करना कितना अच्छा है और कितना बुरा है, ये अपने को रिस्क अगर कुछ है उस पर्टिकुलर इंडिविजुअल के साथ में इंटरेक्शन का, तो वो बच्चों को सेंस होना चाहिए। अभी हमें ऐसा लगता है कि बच्चे जब बड़े होंगे तब वो डेवलप हो जाएगा, तो वो वैसे नहीं है। बच्चे बहुत अर्ली एज में भी वो सारी चीजें सेंस कर सकते हैं। यू माइट हैव सीन कि बच्चे जब किसी अनजान व्यक्ति के पास जाते हैं तो वो शायद से रोने लगते हैं, और कुछ कुछ लोगों के पास में अनजान होने के बावजूद जाते हैं फिर भी नहीं रोते, बिकॉज दे अंडरस्टैंड रिस्क क्या है, किन लोगों के साथ में जाके कंफर्टेबल रह सकते हैं। ठीक है, तो वो उनको सेंस आना बहुत ही ज्यादा जरूरी है, और उस पर्सपेक्टिव से मुझे लगता है कि हमें एक्सपोजर विजिट्स के दरमियान लोगों से इंटरेक्शन का मौका देना चाहिए, उन्हें रिस्क समझनी चाहिए बच्चों को। थर्डली मेरे ख्याल से सोशल डेवलपमेंट में और एक एस्पेक्ट होता है निगोशिएशन। सो निगोशिएशन डज नॉट ऑलवेज मीन अबाउट व्हाट वी डू इन प्रोफेशनल लाइफ, नो श्योरली नॉट। एवरी इंटरेक्शन ड्यूरिंग एवरी इंटरेक्शन हम लोग निगोशिएट करते हैं, हम लोग एक दूसरे से कुछ चीजें मांगते हैं, कुछ चीजें देते हैं। ठीक है, कुछ चीजें शायद से पॉसिबल नहीं तो भी हम लोग वो जो ट्रांजैक्शन है उसे रीफ्रेम करते हैं। सो लेट मी टेक अ वेरी सिंपल एग्जांपल कि अगर आप बच्चों को अगर एक चीज पसंद है जैसे लड्डू फॉर एग्जांपल, तो बच्चों के लिए वो एक चीज इनिशियल में इंटरेक्शन में यू विल आस्क मी फॉर लड्डू। ठीक है, मैं फर्स्ट टाइम उसे दे देता हूँ, देन ही फिनिश दैट ओके, और बाद में बच्चा फिर से आता है और सेकेंड लड्डू के लिए रिक्वेस्ट करता है। नाउ आई नो दैट लाइक आई कैन नॉट गिव दिस मच ऑफ लड्डू टू माई चाइल्ड। ठीक है, इतना पॉसिबल नहीं है, इतना नहीं देना चाहिए, शायद से उसके हेल्थ के लिए अच्छा नहीं होगा। तो मैं क्या करता हूँ, मैं उसको नहीं बोलता हूँ। नाउ चाइल्ड नीड टू निगोशिएट। ठीक है, तो अब निगोशिएशन कैसे होगा, बच्चे शायद से ये बोल सकते हैं कि आप मुझे एक ही देना, ठीक है, मैं कल नहीं खाऊ, या तो मैं अभी इसमें से आधा ही दो, एक पूरा मत देना। ठीक है, नाउ दिस ऑल आर निगोशिएशन स्किल्स व्हिच आर एसेंशियल फॉर चाइल्ड टू सर्वाइव इन दिस वर्ल्ड, और वो तभी पॉसिबल है जब सोशल इंटरेक्शंस होंगे, जब आप नए नए लोगों से उनको मिलने दोगे, उनसे बात करने दोगे, तभी वो निगोशिएशन स्किल्स डेवलप होंगे। ठीक है, आपको बच्चों को ये भी समझना जरूरी है कि किस किन लोगों को रिस्पेक्ट के साथ में बात करनी चाहिए, किस सिचुएशन में नहीं बोलना चाहिए। ठीक है, तो मेरे ख्याल से दैट इज ऑल्सो एसेंशियल। बच्चों को कभी कभी ऐसा लगता है कि अगर अडल्ट बोलते हैं तो मैंने सारी चीजें एक्सेप्ट करनी चाहिए, नाउ दैट इज नॉट पॉसिबल, दैट इज नॉट गुड एज वेल। बच्चों ने कुछ चीजों के लिए नहीं बोलना है, वो भी उन्हें सही तरीके से समझना है कि मैंने नहीं बोलना है, किस सिचुएशन में नहीं बोलना है, किस तरीके से नहीं बोलना है। ठीक है, ऑल दोज थिंग्स आर वेरी एसेंशियल फॉर द सोशल डेवलपमेंट, और वो सारी चीजें मेरे ख्याल से एक्सपोजर विजिट्स के दरमियान अगर हमें अननोन लोगों से इंटरेक्शन करने का मौका मिलता है तो वो डेवलप हो सकती है। ठीक है, एंड द लास्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज कोलैबोरेटिव एंड कोऑपरेटिव एक्टिविटीज। आप बहुत सारी कोलैबोरेटिव कोऑपरेटिव एक्टिविटीज प्लान कर सकते हो जब आप एक्सपोजर विजिट करते हो। सिंपली लाइक हमारी दो बच्चियां हैं, तो अगर हम लोग रस्ते पे चल रहे हैं तो हम लोग उनको बोल रहे हैं कि आप दोनों एक दूसरे का हाथ पकड़ के चलिए। Now they understand the risk कि रस्ते पे चल रहा है, traffic है, and they should be taking care of themselves. Okay? Now when we ask them to hold each other's hand, we are basically telling them to cooperate with each other, to take care of each other. Now this kind of skills are essential if they want to live a good adult life. क्योंकि आप हमेशा interaction में रहोगे, आप professional life में हमेशा collaborative, cooperative way में काम करने वाले हो, तो उस वो skills develop होने के लिए आपको एक्सपोजर विजिट्स में बहुत सारे मौके मिलते हैं, एंड देन यू कैन इंट्रोड्यूस योर चाइल्ड विद ऑल दोस थिंग्स। इमोशनल डेवलपमेंट के बारे में वेरी क्विकली इंट्रोड्यूस किया था, लेट मी जस्ट टेक दैट पर्टिकुलर डिस्कशन अहेड। एक्सपोजर विजिट के दरमियान आई कंसिडर इमोशनल डेवलपमेंट बहुत अच्छे से होता है। यू कैन नॉट एक्सपेक्ट ऑल दैट डेवलपमेंट इन हाउस, क्योंकि हर एक लोग यहाँ पे जितना भी सिचुएशन है, जितना भी एनवायरनमेंट है, दे आर लाइक अवेयर ऑफ ईच एंड एवरीथिंग। ओके, तो आपको बच्चों को ऐसे सिचुएशन में लेके जाना है कि जहाँ पे दे हैवंट विजिटेड अर्लियर, वहाँ पे उन्होंने पहले किसी लोगों से बात नहीं की है, ऐसी जगह पे उनको लेके जाना है, एंड देन इट विल जनरेट वेरियस इमोशंस ओवर देयर, एंड ड्यूरिंग दैट देन यू कैन डिस्कस विद चिल्ड्रन कि आपको कैसे फील हो रहा है, आपको ऐसे क्यों फील हो रहा है,
वो इमोशन सही है या गलत, ये भी उन्हें इंट्रोड्यूस कराने की जरूरत है. इफ दे सी लेट्स से आप रात में जा रहे हो और कहीं पे अंधेरा है, उसके वजह से बच्चे डर जाते हैं. ठीक है, नाउ यू नीड टू टेल देम लाइक इमोशन इज गुड, लाइक इट्स जनरेटिंग दैट पर्टिकुलर इमोशन बिकॉज दे हैवंट एक्सपीरियंस इट अर्लियर. हमारे घर में शायद से हार्डली कभी तो लाइट जाती है, सो उनके लिए ये फर्स्ट एक्सपीरियंस है. तो हमें उन बच्चों को ये बताना है कि अंधेरा होता है, सिर्फ हम लोग घर में या रोड पे लाइट्स है, बट अदरवाइज लाइट्स नहीं होगे तो अंधेरा होगा, और अगर अंधेरा है तो उससे डरने की जरूरत नहीं है. दिस इज नॉट समथिंग यू शुड बी फियरफुल अबाउट, यू शुड टेक केयर ऑफ इट. यू आर नॉट इन हैविंग अ गुड विजन ओवर देयर, बट आप वहां पे भी सेफ हो. तो ये बच्चों को उनके इमोशन जो जनरेट हो रहे हैं उसके ऊपर यू नीड टू डिस्कस विद देम, यू नीड टू रिफ्लेक्ट विद देम टुगेदर. ठीक है, तो मेरे ख्याल से उस पर्सपेक्टिव से आप इमोशनल डेवलपमेंट बहुत अच्छे से कर सकते हैं. यस, सो सजीरा जी पूछ रहे हैं कि हम लोग निगोशिएशन स्किल्स कैसे डेवलप कर सकते हैं. आई कंसीडर लाइक एक्सपोजर विजिट्स में एवरीथिंग इज ऑल अबाउट निगोशिएशन. तो निगोशिएशन स्किल्स में मैंने जैसे एक पर्सनल एक्सपीरियंस इन हाउस जो बताया था वॉज अबाउट लड्डू, बट लेट्स से चिल्ड्रन आर गोइंग टू समवेयर एल्स एंड इट्स फर्स्ट टाइम दे आर इंटरेक्टिंग विद स्ट्रेंजर्स. सो फॉर एग्जाम्पल हमारे केस में जो सिचुएशन बहुत बार होती है वो है कि हम लोग ऐसी जगह पे जा रहे हैं जहाँ पे और भी बच्चे हैं, और उन बाकी बच्चों के पास में कुछ अलग खिलौना है, लेट्स से शायद से डिफरेंट बॉल है, और अगर मेरे बच्चों को वो पर्टिकुलर चीज चाहिए तो मैं ऑब्वियसली वन पॉसिबिलिटी कि मैं डायरेक्टली आई कैन आस्क देयर पेरेंट कि ये इसके लिए चाहिए, बट वी डोंट डू दैट. व्हाट वी डू इज लाइक वी सेंड दैट सेंड आवर चाइल्ड टू देयर पेरेंट एंड देन वी रिक्वेस्ट देम टू निगोशिएट directly with the parent, or we sometimes tell them like you can go and then ask that child, negotiate with him, tell them like you need that particular toy for some time. Okay, so wo ek tarah ka situation hai. When today we were like went for trekking, there we were having curd. Okay, now both Ida Iva finished their curd, now they were like looking for more, they liked it. Abhi one possibility that I can go and then purchase it for them, but instead of that we asked them to go and then request that uncle. So she went over there and she asked like can I get one more cup of curd. So then they said like no, you should not eat more. Okay, she said like just give us one cup and then we will eat through that particular cup only. So basically then they decided to use half of it. So now all those things will help them develop their negotiation skills. Okay, so what is the starting point of negotiation? There should be disagreement of some sort. Okay, and when to have disagreements, then you basically try to find the alternatives. Simply, that is what negotiation is. Now if you give entire comfort to your child, sara comfortable environment hoga, to us situation mein ये सारी चीजें नहीं आएगी. ठीक है, और अगर ये इस तरह की सिचुएशन नहीं आती है तो बच्चे बहुत ज्यादा जिद्दी होने लगते हैं, क्योंकि उन्हें ऐसा लगता है कि जो भी वो मांगते हैं वो उन्हें मिलता ही है, डिसएग्रीमेंट्स कभी होते ही नहीं. ठीक है, तो हमें सबसे पहले बच्चों को उस सिचुएशन में डालना है कि जहां पे उन्हें डिसएग्रीमेंट्स को फेस करने का मौका मिले. जब वो उस चीज का मौका मिलेगा तो देन दे विल स्टार्ट फाइंडिंग अल्टरनेटिव्स. So that is how we develop the negotiation skills. Yes, and then they will find alternatives. Perfect. Yeah. So let's quickly move ahead. This is very essential. Now it is not specific any kind of development as such, but I consider that like this is very essential part in overall development. That is like connecting with nature. And exposure visits can give them that particular opportunity. Obviously, you are taking them to mall, you won't get that opportunity. But if you take them to garden, या आप उनको कहीं trekking पे लेके जाते हो, या ऐसी जगह पे लेके जाते हो जहाँ पे they get chance to interact with nature directly, तो मेरे ख्याल से एक nature exploration बहुत अच्छा activity है, बच्चों के लिए बहुत important है. Ultimately, nature create various opportunities for them to learn. जैसे कि आप using flowers, you can tell them like various colors. We can allow them to touch various leaves. Okay,
allow them to touch flowers and then various other things. उसकी वजह से उनको टेक्सचर का सेंस आएगा. यू कैन मेक देम लाइक टेल देम वेरियस बेनिफिट्स ऑफ दोस पर्टिकुलर ट्रीज. तो इन सब चीजों की वजह से दे विल फील कनेक्ट विद द नेचर एंड आई कंसिडर दैट इज लाइक वेरी इंपॉर्टेंट. We are nowadays like due to our urban lifestyle, we are getting disconnected from nature. And then through this kind of activities, you can take them closer to nature, right? So I consider that nature exploration is really essential, which you can achieve through outdoor visits. So वो एक चीज करनी चाहिए. मेरे ख्याल से एक और important चीज है कि nature का जितना एक vast canvas है, वो बच्चों को पता होना बहुत जरूरी है. नॉर्मली होता है ये है कि बच्चों का विजन जो होता है वो थोड़ा सा रिस्ट्रिक्टेड होता है. सो दे इंटरेक्ट विद लिमिटेड नंबर ऑफ पीपल. ओके, उनके लिए ये कुछ चीजें इतनी बड़ी होती है कभी उनके लिए इमेजिन ही नहीं होता है. ठीक, उनका वर्ल्ड काफी रिस्ट्रिक्टेड है. अभी हमें उन्हें बताना है कि नेचर क्या हो है, क्या है, कितना बड़ा है, कितनी सारी चीजें उसके अंदर है. तो वेन यू टेक देम फॉर ट्रेकिंग फॉर एग्जाम्पल, तो वो अगर एक बड़ा सा पहाड़ देखेंगे तो उन्हें तब पता चलेगा कि ये सारी चीजें इतनी बड़ी होती है. ठीक है, एंड ऑल दोस थिंग्स आर वेरी इंपॉर्टेंट. उनको जो कंपैरेटिव सेंस आना है वो इन सब चीजों की वजह से आता है. नॉर्मली कभी कभी ये हो जाता है कि बच्चों के टॉयज के फॉर्म में काफी सारी चीजें होती है, जैसे हमारे पास में एम्बुलेंस बस से लेके तो हमारे पास में एक गार्डन भी है बालकनी में. तो इन सब चीजों की वजह से उनका विजन जो होता है उनको लगता है कि ये सारी चीजें छोटी ही होती है. Now you need to tell them कि there is like nature is vast, it's huge. ठीक है, तो वो बताने के लिए बच्चों को exposure visits के दरमियान you can discuss all those things. You can tell them like this is tree और इसका height कितना है. अगर हम लोग उनको बताते हैं कि ये इतने multiple times इतना बड़ा है, अगर आपकी height 3 feet है और इस झाड़ 15 feet है, 20 feet है, तो then basically it's like multifold of your height. Now you can discuss all those things and then through that child understand the कि वो कितना बड़ा नेचर का कैनवास हो सकता है. तो मेरे ख्याल से all those things are very important. Yes, Shazlina ji, it's really important. And then last point, I consider that emotional connect बहुत जरूरी है नेचर के साथ में. वो जितने जल्दी डेवलप हो उतना जरूरी है. You need to sustain that. Obviously, as an adult, we need to feel that particular connect. जैसे हमारे emotional ups and downs हर एक की जिंदगी में आने वाले हैं आगे जाके. तो मेरे ख्याल से अगर वो nature से connected है, तो then they will get some time to think about themselves. They will get some time to reflect on few things. They will get some time to drain out. और वो सारी चीजें होने के लिए उन्हें nature help करता है. और अगर वो तभी possible है जब आप पहले से नेचर से कनेक्टेड हो, आपको पहले से पता है, वो सारे एक्सपीरियंसेस आप पहले ले चुके हो. तो बच्चे को जितने जल्दी नेचर से आप कनेक्ट कराओगे उतना जल्दी वो एक इमोशनल बॉन्ड डेवलप होगा एंड दैट विल सस्टेन फॉर लॉन्ग एंड इट विल हेल्प ड्यूरिंग देयर एडल्ट लाइफ. ठीक है, तो मेरे ख्याल से नेचर एक्सप्लोरेशन ये बहुत ही जरूरी है. Now, before starting these discussions, I just very quickly want to recap कि हमने अभी तक क्या discussions किए हैं. तो we started our discussion with constructivism. कि constructivism एक perspective है learning and knowledge development के लिए, जिसके अंदर हम लोग ये बोलते हैं कि जो previous experiences है उसके ऊपर हम लोग knowledge build करते जाते हैं. And then when we say that experience is important, then obviously we need to make sure that अपने बच्चे के लिए various experiences बच्चों को मिले. ठीक है, और उसके बाद में हमने ये सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये डिस्कस की थी कि वो अगर एक्सपीरियंसेस देने हैं तो हम लोग इन हाउस अगर एक्सपीरियंसेस देने की कोशिश करेंगे तो उसके काफ़ी लिमिटेशंस हैं. हमें ये देखना है कि बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपीरियंसेस कैसे मिले, और वो ज़्यादा एक्सपीरियंसेस मिलने के लिए हमें बच्चों को बाहर लेके जाना ज़रूरी है, हमें उनको बहुत सारी चीज़ें दिखानी है, हमें बहुत सारी चीज़ों के साथ में इंटरेक्ट करवाना है. तो उन सब चीज़ों के लिए आउटडोर एक्सपोजर विजिट्स इंपॉर्टेंट है. हमने उसके बाद में ये डिस्कस किया था कि उसकी वजह से किस किस लेवल पर डेवलपमेंट हो सकता है. तो उसके अंदर हमने फिजिकल डेवलपमेंट की बात की, उसके अंदर हमने सोशल डेवलपमेंट, इमोशनल डेवलपमेंट, हमने कुछ और चीज़ों के बारे में भी डिस्कशंस किया. तो बेसिकली
एक्सपोजर भी, जिसकी वजह से क्या क्या वेरियस टाइप्स ऑफ डेवलपमेंट हो सकते हैं वो हमने इस दरमियान देखे. एंड देन वी स्लोली मूव टू अनफोल्ड वेरियस एस्पेक्ट्स, तो नेचुरल सॉरी फिजिकल डेवलपमेंट, सोशल डेवलपमेंट, इमोशनल डेवलपमेंट, इन सारी चीजों के बारे में हमने डिटेल में डिस्कस किया. ठीक है, तो ये अभी तक का रिकैप था. नाउ आई एम स्लोली मूविंग टू द प्रैक्टिकल एस्पेक्ट्स. इसके अंदर चैलेंजेस क्या है, हमने अगर प्लान करना है तो आउटडोर एक्सपोजर विजिट्स किस तरह से प्लान करनी चाहिए, और फिर लास्ट में हम लोग ये देखेंगे कि कौन से आउटडोर विजिट्स पॉसिबल है. ओके, सो लेट्स स्टार्ट अवर डिस्कशन ऑन रिस्क एंड चैलेंजेस. सबसे पहली चीज जो बच्चों के लिए हमें लगती है, दैट इज अबाउट द रिस्क. हम लोग अगर बच्चों को बाहर लेके जाएंगे तो उसके अंदर रिस्क इन्वॉल्व है, उसके अंदर चैलेंजेस है. ठीक है, बच्चे में गेट इनटू अननोन एनवायरनमेंट और उनको हार्म हो सकता है, दे में गेट हर्ट. ठीक है, तो ये सारी चीजें जब हमें लगती है तो हमें ये समझना है कि वो तो होगा ही. ठीक है, कहीं ना कहीं तो रिस्क इन्वॉल्व है, कहीं ना कहीं तो चैलेंजेस है ही, बट अगर उन सब चीजों से बच्चा उभरता है तो एक जो फीलिंग है, जो सेंस ऑफ सक्सेस है, वो ही बच्चे के लिए बहुत जरूरी है. एंड देन वो एक चीज जो है वो बच्चे के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है. वो जो सेंस ऑफ सक्सेस बच्चे के लिए आना है, उसके वजह से बच्चों का ग्रोथ होने वाला है, बच्चों की डेवलपमेंट होने वाली है. दे विल गेट द डायरेक्शन, राइट, दे विल अंडरस्टैंड व्हाट सक्सेस इज. या सो प्रोजेक्ट इज ट्राइंग टू ऐड सम वेरी इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट अबाउट नेचर. कि एक उन्होंने बहुत अच्छा पॉइंट बताया कि एक्सप्लोरेशन की वजह से हीलिंग होता है, दैट आई कंसिडर लाइक वेरी इंपॉर्टेंट. And then it's essential to connect with nature for that particular purpose. Yeah, important. So I'll just quickly move ahead. Apart from that, I consider कि हमने success के बारे में बात की, risks involved है, challenges है, but अगर वो उससे उभरते हैं, उससे आगे जाते हैं, तो उनको एक sense of feel, एक sense of success आता है. ठीक है, वो feeling बहुत जरूरी है, and that make them develop. क्योंकि every time they will have to challenge themselves. अगर सिंपली आपने देखा होगा कि हम लोग अगर ट्रेकिंग के लिए जाते हैं तो इन फर्स्ट गो यू कैन नॉट जस्ट गो एंड वॉक माइल्स. ठीक है, आप पहले थोड़ा थोड़ा स्टार्ट करते हो, तो फर्स्ट टाइम आप थोड़ी सी चीज डायरेक्शन थोड़ा सा डिस्टेंस कवर करते हो, देन यू रियलाइज कि इट इन्वॉल्व रिस्क. आई एम नॉट लाइक फीलिंग वेरी चैलेंजिंग, इट्स वेरी फीलिंग वेरी ड्रेनिंग. ठीक है, बट आप एक बार वो चीजें करते हो, दो बार करते हो, देन थर्ड टाइम यू विल बी एबल टू एक्सटेंड योर लिमिट्स. सिमिलरली बच्चों के साथ में भी वही होने वाला है. सो इनिशियली दे विल फील चैलेंजिंग, but slowly they will keep coming out of that, and that is basically all about success, and that work as a motivation. हमेशा हमने देखा होगा कि बच्चों के मामले में हम लोग जब उनको कुछ external motivation देते हैं तभी वो करते हैं. तो parents का तरीका क्या होता है कि आप ये कर लो मैं आपको chocolate दूंगा, आप वो कर लो मैं आपको ये दूंगा. ठीक है, ये तरीका motivation हम तो जिसको बोलते हैं एक्सटर्नल मोटिवेशन. ठीक है, तो हमें हमेशा एक्सटर्नल मोटिवेशन की जरूरत पड़ती है. वो इसलिए पड़ती है क्योंकि बच्चों के पास में इंट्रेंसिक मोटिवेशन नहीं है, बच्चों के साथ में जो उनके दिल से आएगा ऐसा मोटिवेशन नहीं है. एंड देन वेयर इट कम फ्रॉम, दैट इंट्रेंसिक मोटिवेशन कम फ्रॉम द फीलिंग ऑफ सक्सेस. उनको अगर वो एक सेंस होगा कि मैं कुछ चीजें करता हूं तो उस करने से मुझे सक्सेस मिलता है, उस चीज करने से मुझे खुशी मिलती है, तो बच्चे खुद ब खुद करेंगे. Then you don't need to force them for doing something. मैंने बहुत बार देखा कि बच्चों है एक सर्टन एज के बाद में हमें लगता है कि बच्चे ने साइकिल चलानी चाहिए, और बच्चे साइकिल चलाने के लिए रेडी नहीं होते क्योंकि they find it risky, उनके लिए वो चैलेंजिंग है. तो बच्चे को वो चैलेंज लेने के लिए कुछ तो अर्लियर एक्सपीरियंसेस चाहिए जो उनको बताए कि मैं इस तरह से चैलेंज लूंगा तो एक सिचुएशन के बाद में आई विल बी एबल टू ओवरकम दैट चैलेंज. और मैं अगर वो ओवरकम कर लेता हूँ तो एक बहुत अच्छा मजा आने वाला है, बहुत अच्छा फीलिंग आएगा. ओके, और वो फीलिंग मिलने के लिए बच्चों ने काम करना चाहिए. ठीक है, अगर वो फीलिंग आ जाता है बच्चों को तो यू डोंट नीड टू फोर्स देम फॉर एनीथिंग, दे विल एक्सप्लोर बाय देमसेल्फ, दे विल लर्न एवरीथिंग बाय देमसेल्फ. और उस चीज के लिए हमें बच्चों को इनिशियल एक्सपीरियंसेस देने हैं, उन्हें चैलेंजिंग सिचुएशन देनी है, उन्हें उसमें से सक्सेस मिलने का एक फीलिंग देना है, एंड दैट वर्क फॉर देयर लाइफ टाइम. फिर आपको कभी भी बच्चों को बताने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि आप पढ़ाई कर लो, उनको ये बताने की जरूरत नहीं कि आप ये सीख लो, उनको ये बताने की जरूरत नहीं कि आप स्पोर्ट्स में अच्छा करो. यू डोंट नीड टू टेल देम एनीथिंग, दे विल फिगर आउट देयर ओन वेज. ठीक है, सो आई कंसीडर लाइक रिस्क एंड चैलेंज जस्ट आर देयर, बट दोज आर इसेंशियल, उसके बिना बच्चा डेवलप नहीं होने वाला है.
ठीक है, हम लोग आगे जाते हैं। मेरे ख्याल से रिस्क के वजह से और कुछ चीजें प्रमोट होती है, और कुछ चीजें स्किल्स बच्चे सीखते हैं, उसमें से सबसे पहली है परसिस्टेंस, जिसके बारे में बताया। परसिस्टेंस इज बेसिकली कि कुछ चीज है जो मुझे कंटिन्यूअसली लॉन्ग रन तक करनी है। जैसे फर्स्ट टाइम बच्चा साइकिल सीखता है, इट्स वेरी डिफिकल्ट टास्क फॉर देम। डिफिकल्ट क्यों है? फर्स्टली बिकॉज ऑफ देयर लिमिटेशंस ऑन द फिजिकल साइड, इन द सेंस कि बच्चों के जितने भी मसल्स है वो अभी तक डेवलप नहीं हुए। ऑन द कॉग्निटिव लेवल ऑल्सो इट्स डिफिकल्ट, क्योंकि बच्चों का ब्रेन इसलिए डेवलप नहीं है कि वो मल्टीपल चीजें एक साथ कर सके। तो साइकिलिंग में हमें हाथ भी चलाने हैं, हमें पैर भी चलाने हैं, हमें आंखों से देखना भी है किस डायरेक्शन में जाना है, ठीक है। सो देयर आर लाइक वेरियस थिंग्स व्हिच आर हैपनिंग एट द सेम टाइम, और बच्चों का माइंड अभी तक उन सब चीजों के लिए रेडी नहीं है। अभी ये अगर डेवलपमेंट होना है तो उसके लिए काफी टाइम लगेगा, और वो काफी जो जितना भी टाइम लगने वाला है उस टाइम के दरमियान उन्हें वो सारी चीजें बार बार करनी है। दे विल बी फेलिंग अगेन एंड अगेन, बट उनको कंसिस्टेंटली वो प्रयास जारी रखना है, एंड दैट इज ऑल अबाउट परसिस्टेंस। तो बच्चों के बीच में वो, बच्चे के लिए वो जो परसिस्टेंस डेवलप होना है उसके लिए उन्हें रिस्क चैलेंज सिचुएशन चाहिए, ठीक है। सेकेंडली उनके लिए एक प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल चाहिए, मैं इस तरह से करूंगा, या वो अगर वर्कआउट नहीं हो रहा था मैं थोड़ी सी कुछ अलग तरीके से स्ट्रैटेजीज चेंज करता हूँ एंड देन आई विल ट्राई दैट, ठीक है। तो ये सारे जो भी स्किल्स है वो बच्चों को अगर हम लोग चैलेंजिंग सिचुएशन में डालते हैं तो मिलते हैं। नाउ प्रॉब्लम इज कि वो चैलेंजिंग सिचुएशन हम लोग एवरी टाइम कैसे क्रिएट करेंगे, ठीक है। अब एवरी टाइम यू कैनॉट बी सो क्रिएटिव टू क्रिएट चैलेंजिंग सिचुएशन इन ईच एंड एवरीथिंग, और घर में आप कितना ही चैलेंजिंग सिचुएशन क्रिएट कर पाओगे, देयर विल बी लिमिटेशंस, ओके। सो इंस्टेड ऑफ दैट इफ यू टेक देम आउटडोर, वहां पे बहुत सारी पॉसिबिलिटीज है, ठीक है। आप अगर नहीं भी चाहते हो तो भी बच्चा एक चैलेंजिंग सिचुएशन में आ ही जाएगा। जस्ट वॉकिंग ऑन रोड इटसेल्फ इज सो चैलेंजिंग, राइट। तो मेरे हिसाब से ये इसलिए जरूरी है कि आपको बच्चों को चैलेंजेस देने हैं तो आपको बच्चों को बाहर लेके जाइए, एंड द चैलेंजेस विल ऑटोमेटिकली कम इन देयर लाइफ, राइट। So we try to understand कि risk जरूरी है, they will be getting in the risk, but that is essential for development, और वो उनको बाहर लेके जाने के बाद में you can provide those all challenging risk situations, ठीक है। Let's quickly move ahead. इस पूरे सारी चीजों से learning हो रही है। Learning कैसे, हमने शुरू में ही concept formation का cycle देखा था, and that concept formation cycle start with the experiences, ठीक है। So first thing is about the effective learning. बच्चों के लिए इफेक्टिव लर्निंग मतलब क्या? तो बच्चों के लिए essential है कि उनको उसकी need feel होनी चाहिए। जब तक उनको इस एक किसी चीज की need feel नहीं होगी तो वो उस चीज को नहीं सीखेंगे। जैसे अगर उनको लगता है कि मैं अगर बॉल फेंकता हूँ तो वो एक सर्टन डिस्टेंस तक जाना चाहिए, अगर वो चीज उनको नहीं मिलेगा, वो उस चीज का मौका नहीं मिलेगा, उस चीज की नीड फील नहीं होगी, तो आप बच्चों को कितने भी बार बोलोगे कि आपको जोर से फेंकना है तो दे वॉन्ट थ्रो इट, क्योंकि उनके सामने वैसे सिचुएशन नहीं है, उनको उस चीज का नीड ही फील नहीं हुआ है, राइट। तो बेसिकली यू नीड टू क्रिएट नीड। सो व्हेन यू क्रिएट नीड, चिल्ड्रन ट्राई डिफरेंट थिंग्स, और अगर वो जो जितनी भी अलग अलग चीजें ट्राई करते हैं उसकी वजह से उनका लर्निंग बढ़ता है। सो बेसिकली through exposure visits you create that environment, you create opportunities for effective learning, ठीक है। आप उनको फोर्स करके कुछ फायदा नहीं, you cannot just tell them, like you cannot ask them to mug up 1 2 3 4, you cannot ask them to mug up ABCD, that is not appropriate way. आपको करना क्या है, you need to tell them कि इसकी need क्या है। Now you create that need, how you create it, you basically tell them like जो भी situation है, let's say I'm going for outdoor visit, मैं बाहर जा रहा हूँ किसी लोगों से मिलने के लिए, या I'm walking on the road, ओके। नाउ लेट्स सी, एक बस जा रही है एंड दैट बस इज फैसिनेटिंग, सो स्पेसिफिकली आई एम टॉकिंग अबाउट माय चाइल्ड, मैं इदा के बारे में बात करता हूँ कि उसको बसेस या जितने भी ट्रांसपोर्ट व्हीकल्स है उसके बारे में काफी जानकारी है, उसे उसमें काफी इंटरेस्ट आता है। तो अगर बस रोड से जा रही है तो मैं उसको, एक बस चली गई है, दूसरी बस आने वाली है, तीसरी बस आएगी, ठीक है, इस लैंग्वेज में बात कर रहा हूँ। नाउ 1 2 3 4 ये जो कंसेप्ट है मैं उसे वो इंट्रोड्यूस कर रहा हूँ, बेसिकली डिस्कसिंग अबाउट दी न्यूमरेसी, राइट। अभी वो पॉसिबल है क्योंकि
मैं एक ऐसे सिचुएशन में उसको लेके गया हूँ कि जहाँ पे ये सारी चीजें दिख रही है, okay? मैं उसको नंबर्स 1, 2, 3, 4 दिखा के भी न्यूमेरिस इंट्रोड्यूस करा सकता हूँ, बट दैट इज शी वॉन्ट लर्न इट बिकॉज शी डोंट फील नीड ऑफ लर्निंग ऑल दोस थिंग्स. ठीक है, उनको उस सिचुएशन में जाने की जरूरत है कि जहाँ पे उनको पता चले कि इस चीज का एप्लीकेशन क्या है, इस चीज का मेरी जिंदगी में क्या मायने है. So for that purpose, then I consider the outdoor visits create all those opportunities of effective learning. Right? Second thing, senses. Senses develop होना बहुत जरूरी है. ठीक है? उसके लिए मैंने first session में भी discuss किया था कि how you can do that for eyes, for example. I had mentioned that अपनी जो आँखें होती है, they work as दूरबीन की तरह काम करती है. तो हम लोग थोड़ा सा नजदीक का भी देख सकते हैं, हम लोग दूर की भी चीजें देख सकते हैं. और जब हम लोग वो करते हैं तो जैसे हम लोग दूरबीन को एडजस्ट करते हैं, ठीक है, माइक्रोस्कोप या ये सब चीजों के बारे में आपने देखा होगा, तो भी बेसिकली एडजस्ट ऑल दोस थिंग्स, लेंसेस एडजस्ट करते हैं, तो वो एक सेंस जो है अपनी आंखें देखने का जो सेंस है, अगर वो डेवलप करना है तो बच्चों का बच्चों को कुछ चीजें नजदीक की दिखनी चाहिए, कुछ चीजें दूर की दिखनी चाहिए. Now, when you do outdoor visits, you can create all these opportunities. And similarly for the other things, you can make them touch a few things. आप कुछ चीजों को उनको हाथ लगाने के लिए अलाउ कर सकते हो, तो उनको एक various touches होते हैं, वो पता चलता है. You allow them to smell various things, ठीक है, flowers है या कुछ अलग चीजें वहाँ पे बन रही है, तो इन सब चीजों की वजह से उनके अंदर वो एक sense develop होता है. तो basically सारी senses develop होने के लिए outdoor visits बहुत essential है. Imagination increase होता है. I consider like that's very important point. के उनके लिए imagine करना, उनके लिए कुछ नई चीजों के बारे में सोचना बहुत essential है. और वो सारी चीजें develop करने के लिए exposure visits बहुत help करती है. You basically get into another environment. You basically get into unknown environment जहाँ पे आपको imagine करना है, जहाँ पे आपको बहुत अलग चीजों के बारे में सोचना है. तो I consider that imagination really work. Like you can just work on that particular aspects very well. We already discussed about natural world. Let's not discuss that again. Last एक important point है, that is about language development. तो हमने language development होता है इस बारे में discuss किया. अभी problem ये है कि like you cannot just simply go and tell a child के इस चीज को ये बोलते, this is forest, this is tree, ठीक है? Tree के अंदर ये सारी चीजें हैं. These are leaves, these are flowers. You cannot tell all those things verbally. You need to expose them to that environment. You need to take them to that particular environment and then only you can explain the concept. ठीक है? अभी जब हम लोग concept explain करते हैं, तब हम काफी vocabulary introduce कराते हैं. Now, it is not possible to do all those things here in my house. ठीक है? आपको उस चीजों पे काफी limitations आती है. क्योंकि like ultimately we are also human, right? You cannot be so creative कि आप लोग बच्चों को मुझे कुछ चीजें इंट्रोड्यूस करानी है तो वो मैं उसके लिए जितना भी वोकैबुलरी है वो सारी चीजें लिस्ट करूं या उन सब चार के बारे में सोचूं और बच्चों को बताऊं. नो, इट्स नॉट पॉसिबल. सो व्हाट वी डू, वी टेक देम टू दैट सिचुएशन. लेट्स से आई रिमेम्बर द लास्ट टाइम वी टुक अवर चाइल्ड ईदा और इवा को हम लोग एक फायर ब्रिगेड का ऑफिस दिखाने ले गए थे, राइट? अभी वहां पे जाने के बाद में मुझे जितनी भी वोकैबुलरी है वो वहां पे जाके मुझे याद आती है, मुझे क्या क्या बताना है बच्चों को कि ये फायर इंजिन है, ठीक है, इसके अंदर इस तरह से घंटी बजती है, फॉर व्हाट पर्पस पीपल यूज इट, आग लगती है मतलब क्या होता है. तो मैं ये सारी चीजें मेरे बच्चों को वहां पे इंट्रोड्यूस करा पाऊं कर पाया. बट अगर मुझे घर में ही बताना होता तो शायद से इट हैड इट्स लिमिटेशन, राइट? मैं बच्चों को बताऊंगा फॉर श्योर, बट उसके लिए लिमिटेशन है. मैं काफी जितना भी रियल टाइम एनवायरनमेंट में मैं जितना देख के बता सकता हूँ उतना शायद से नहीं बता पाऊंगा. इसलिए अगर आपको वोकैबुलरी बिल्ड करनी है बच्चों की, तो वो उस चीज के लिए आपको बच्चों को उस सिचुएशन में लेके जाना बहुत जरूरी है. सो यू शुड टेक देम टू दैट पर्टिकुलर. सो लेट्स से अनदर एग्जांपल इज अबाउट फार्मिंग. मुझे बच्चों को फार्मिंग के बारे में थोड़ा सा बताना है कि उसके अंदर क्या क्या होता है, किस तरह सारी चीजें होती है, तो उसका पूरा वोकैबुलरी इंट्रोड्यूस कराने के लिए मैं अगर फार्म में लेके जाता हूँ तो देन दैट्स अ बेस्ट एनवायरनमेंट. उनको सामने चीजें दिखती है, देन आई कैन टेल देम लाइक व्हाट डज इट मीन. तो इन सब पर्सपेक्टिव से लैंग्वेज डेवलपमेंट, वोकैबुलरी बिल्डिंग के लिए, सेंटेंस फॉर्मेशंस के लिए आई कंसीडर कि एक्सपोजर विजिट्स रियली हेल्प यू. द अदर एस्पेक्ट, आई गेस लाइक आई एम टॉकिंग फॉर अ व्हाइल नाउ, सो मैं एक दो स्लाइड्स कवर करता हूं एंड देन आई विल जस्ट इनवाइट
suggestions. I'll invite your own experiences. I'll just try. We'll try to understand कि आप लोगों के अभी तक क्या-क्या activities आप लोगों ने किए हैं. उस बारे में हम लोग discuss करते हैं. Just allow me 2-3 might be 5-10 minutes more. ठीक है? Yes. So एक बहुत important point है. जब भी मैं parents के साथ में outdoor activities के बारे में discuss करता हूँ, तो उनके कुछ apprehensions होते हैं. उनको कुछ चीजों के बारे में डर होते हैं, ठीक है? और ये नॉर्मली कुछ चीजें जो पेरेंट्स हमेशा बताते हैं, हमेशा शेयर करते हैं. उनके हिसाब से एक पहली चीज है जो उनको रोकती है आउटडोर विजिट से, दैट इज अबाउट इंटरेक्शन विथ स्ट्रेंजर्स. जैसे मैंने बताया पहले भी कि आप कहीं भी जाते हो तो आपको हमेशा स्ट्रेंजर्स के साथ में इंटरेक्शन करने का मौका मिल सकता है, बट ऑल इंटरेक्शंस आर नॉट सेफ. ठीक है, आपको चाइल्ड अब्यूज के बारे में अलग से बताने की जरूरत नहीं. नाउ इट्स अ बिग रिस्क फॉर अवर चाइल्ड. तो हम लोग क्या करें? तो सिचुएशन में मेरे ख्याल से थोड़ा सा मॉनिटरिंग अगर हम लोग कर पाए, हम लोग थोड़ा सा एक मॉनिटर एनवायरनमेंट में बच्चों को स्ट्रेंजर के साथ में इंटरेक्शन करने दे, तो वो एक पॉसिबिलिटी है. हमें बहुत डर के तो हम लोग पॉसिबल नहीं, क्योंकि बच्चों का डेवलपमेंट भी जरूरी है. ऑब्वियसली रिस्क आर देयर, बट हमें उसको उस रिस्क को मैनेज करके बच्चों को इंटरेक्शंस करने के लिए अलाउ करना ही पड़ेगा. बट दिस इज लाइक आई कंसीडर मोस्ट ऑफ द पेरेंट्स आर रियली वरीड अबाउट दिस. सेकंड थिंग कि अभी हम लोग स्पेसिफिकली इन अर्बन लाइफ दिस थिंग मैटर अ लॉट, दैट इज अबाउट ट्रैफिक. रोड पे बहुत ज्यादा रिस्क होता है, राइट? बट अल्टीमेटली हमें बच्चों को कहीं ना कभी वो सारी चीजों से कैसे हैंडल करना ये बताने की जरूरत है. एंड फॉर दैट पर्पस व्हेनेवर वी गो ऑन रोड, हम लोग बच्चों के साथ में ये सारी चीजें कंटिन्यूसली डिस्कस करते हैं कि जैसे वी इंट्रोड्यूस देम सिग्नल्स, विल टेल देम के वी इंट्रोड्यूस देम जेब्रा क्रॉसिंग. हम लोग बच्चों के साथ में इस चीजों के बारे में डिस्कस करते हैं कि अगर व्हीकल्स है तो उसका स्पीड अलग अलग होता है, वो बहुत जोर से आ सकते हैं, आपको शायद से पता नहीं चलेगा, तो आपने रोड के पहले ही रुकना है, आपने वेट करना है. तो ऐसे बहुत सारी चीजें कि आप बच्चों को इंट्रोड्यूस करा सकते हो इनिशियली, एंड देन स्लोली दे अंडरस्टैंड कि रिस्क है, बट हमें वो मैनेज करने के भी स्ट्रैटेजीज है, हमें उसके बारे में सोचना है. ठीक है, तो ये एक दूसरा रीजन मोस्टली पेरेंट्स देते. थर्ड, इंक्रीजिंग क्राइम्स के बारे में मैंने बताया. एंड देन स्पेसिफिकली आई एम डिस्कसिंग अबाउट चाइल्ड अबडक्शन. तो चाइल्ड अबडक्शन मतलब बच्चे अगर खेल रहे हैं तो उनको कंपाउंड के अंदर से ही उठा के लेके जाते हैं. इस तरह की सिचुएशंस बहुत बार आती है. तो मेरे ख्याल से हमें थोड़ा सा इस सिचुएशन में इतना ही कर सकते हैं कि वी कैन जस्ट बेसिकली अंडरस्टैंड दी रिस्क, किस सिचुएशन में ये हो सकता है. ठीक है, स्ट्रेंजर्स कहाँ से आ सकते हैं, वो क्या कर सकते हैं, मैं कितना कंट्रोल कर सकता हूँ अगर ऐसा सिचुएशन उभरता है, ऐसी सिचुएशन आती है. तो जैसे अगर पेरेंट है साथ में, तो हम लोग बच्चों जहाँ पे खेल रहे हैं उसके दो डायरेक्शन में बैठ सकते हैं. तो बेसिकली यू कैन डिप्लॉय वेरियस स्ट्रैटेजीज टू मेक श्योर कि इस तरह का रिस्क ना रहे. ऐसे बहुत सारे क्राइम्स थे, उन सब बारे में सोचना बहुत जरूरी है. पेरेंट्स सोचते हैं बहुत अच्छा है, बट उसके लिए बच्चों को रोकना ये अच्छा नहीं है. हमें करना क्या है कि वी नीड टू फिगर आउट अवर ओन स्ट्रैटेजीज कि हम लोग उसको किस तरह से हैंडल कर सके. अगर आपको लगता है कि आप गार्डन में लेके जा रहे हो और सिक्योरिटी गार्ड नहीं है, तो आपने पूछना चाहिए कि सिक्योरिटी गार्ड है या नहीं है. अगर नहीं है तो वो क्यों नहीं है, वहाँ पे हमेशा होता है या आज नहीं है. ठीक है, अगर वो वहाँ पे नहीं है तो यू शुड टेल देम कि आप बच्चे काफ़ी है, तो सिक्योरिटी गार्ड को वहाँ पे रुकने के लिए बोलिए. सो यू कैन डू एन नंबर ऑफ थिंग्स टू मेक श्योर कि आपका बच्चा सेफ है. ठीक है, उसके बाद में एक दूसरा चैलेंजिंग सिचुएशन है जो मेरे ख्याल से काफ़ी पेरेंट्स के लिए, लॉन्ग वर्किंग आवर्स. एंड देन स्पेसिफिकली फिलहाल के सिचुएशन में जहाँ पे वर्क फ्रॉम होम काफ़ी प्रिवेलेंट हो गया है, तो उस दरमियान मेरे ख्याल से पेरेंट्स का वर्किंग आवर्स काफ़ी बढ़ गए हैं. उस सिचुएशन में आई रियली डोंट नो कि आप किस तरह से प्लान करोगे, पर मेरे ख्याल से पेरेंट्स ने एक ही चीज़ ध्यान में रखनी चाहिए कि जितना अपना काम ज़रूरी है उससे भी ज़्यादा ज़रूरी है मेरे बच्चे का डेवलपमेंट, और वो रुकने वाला नहीं है. शायद से मेरा एक मीटिंग वेट कर सकता है, बट मेरा बच्चे का चाइल्ड डेवलपमेंट जो है वो वेट नहीं कर सकता है. देयर इज वन कंसेप्ट इन चाइल्ड डेवलपमेंट दैट इज कॉल्ड क्रिटिकल विंडो. क्रिटिकल विंडो क्या होता है कि बच्चे का हर एक डेवलपमेंट का एक डिफाइंड टाइम स्पैन है. जैसे आपने देखा होगा कि बच्चा जब जन्मता है, ठीक है, इमीजिएटली हम लोग कुछ चीज़ें टेस्ट करते हैं डॉक्टर्स. ठीक है, यहाँ पे काफ़ी
वुमेन हैं, काफी लड़कियां हैं, तो उनको ज्यादा मेरे से पता होगा कि डॉक्टर नॉर्मली टेस्ट फ्यू थिंग्स, ठीक है. सो दैट इज बेसिकली इसलिए कि बच्चे का एक क्रिटिकल टाइम स्पैन दिया गया है कि जहां पे बच्चा पेट से बाहर आते ही उसके अंदर कुछ चेंजेस होने वाले हैं, कुछ चीजें उसके अंदर डेवलप होने वाली है. एंड देन सिमिलरली वो जो एक पर्टिकुलर क्रिटिकल विंडो है, उसी तरह से बहुत सारी क्रिटिकल विंडोज होते हैं कि जिस दरमियान बच्चों का डेवलपमेंट होता है. जैसे हम लोग कहते हैं लैंग्वेज डेवलपमेंट, सो लैंग्वेज डेवलपमेंट का क्रूशियल टाइम स्पैन 2 साल से आगे शुरू होता है. सो ऑलमोस्ट 2 साल के बाद में अराउंड 50-60-100 वर्ड्स तक का उसका वोकैबुलरी होता है. बट उसके बाद में अगर आप देखोगे तो वो इमीडिएटली कुछ 4-5 महीने में वो 1,000 वर्ड तक भी चला जाता है. तो बेसिकली क्या हो रहा है कि बच्चे का डेवलपमेंट जो है वो एक डिफाइंड विंडो में हो रहा है. तो मैं यहाँ पे ये एम्फसाइज करना चाह रहा हूँ कि आपका बच्चे का डेवलपमेंट वेट नहीं कर सकता है, ठीक है. वो आपके काम के लिए नहीं वेट करने वाला है, वो बाहर के लॉकडाउन्स के लिए वेट नहीं करने वाला है. बच्चे का क्रिटिकल विंडो एक बार मिस हो जाता है तो आपको उस डायरेक्शन में उसको उस लेवल तक लाने के लिए और बहुत ज्यादा कोशिश करनी पड़ती है. You should try to work within that critical window, right? तो मेरे ख्याल से I know, I understand के parents के लिए काफी challenging situations है, but मुझे ये भी equally important लगता है कि आपके बच्चे के लिए आपको ये make sure करना है कि you are giving them sufficient time and that too during their critical window, right? वो एक चीज है. And then the last point that is about the academic activities. अभी वो ऐसे रहा है कि knowingly unknowingly we are giving too much of importance to academic activities. It could be because of like increasing emphasis of schools, या शायद से हम लोग यही समझ रहे हैं कि बच्चों अगर sustain करना है उनके adult life में तो उनको academic activities होनी चाहिए. But उसकी वजह से बच्चे इंडोर बहुत ज्यादा एक्टिविटीज करते हैं, बच्चे घर में ज्यादा रहते हैं, बच्चे घर में ज्यादा सीखते हैं. हम लोग उनको ABCD 1 2 3 4 इन सब चीजों के बारे में बहुत ज्यादा बोलते हैं, बट हम लोग उनको फिजिकल डेवलपमेंट, सोशल डेवलपमेंट, इमोशनल डेवलपमेंट इन सब चीजों के बारे में उतना ध्यान नहीं देते. तो मुझे ऐसा लग रहा है कि एकेडमिक एक्टिविटीज आर इंपॉर्टेंट, बट अपार्ट फ्रॉम दैट देयर आर लाइक वेरियस एस्पेक्ट इन चाइल्ड डेवलपमेंट एंड वी नीड टू एम्फसाइज ऑन दैट. सो मेरे ख्याल से अगर आपको आउटडोर एक्टिविटीज, आपको आउटडोर विजिट्स, एक्सपोजर विजिट्स वो अपॉर्चुनिटी देती है, तो आपने उस अपॉर्चुनिटी का यूज करके बच्चे के ओवरऑल डेवलपमेंट के बारे में सोचना चाहिए, राइट? यस. अभी बिफोर स्टार्टिंग दी प्रैक्टिकलिटीज, आई जस्ट वांट टू इनवाइट पेरेंट्स टू शेयर देयर एक्सपीरियंसेस अबाउट आउटडोर विजिट्स. What kind of outdoor visits they plan? आप लोग क्या क्या outdoor visits अभी तक कर चुके हो, क्या क्या visits करते हो, ठीक है, और उस दरमियान आपके experiences क्या रहे हैं, is it really helpful? ठीक है, anybody would like to volunteer? कोई बताना चाहेगा? हेलो. हाँ जी. हाँ सचिन सर, प्राजक्ता हियर. हाय प्राजक्ता. हेलो. अनवी 4 साल की है. ओके. तो अभी हम रिसेंटली कोकन गए थे. अच्छा, ग्रेट. तो हाँ, तो हम ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार, ये उसको पोएम पता है, ठीक है. तो स्टार्स किधर रहते हैं? स्काई में रहते हैं, बराबर. ऐसा हम उसको सिखाते हैं, बराबर. अभी हम जब कोकन गए थे ना, तब वहाँ पे सी शोर में उसको स्टार फिश दिखा, छोटा सा स्टार, ठीक है. तो उसको लगा कि वो नीचे आया है स्टार, राइट. तो शी वाज लाइक, मतलब वो ये पूछ रही थी कि वो स्टार नीचे कैसे आया, अभी ये ऊपर कब जाएगा, राइट. सो दिस वाज अ वेरी हार्ड क्वेश्चन फॉर मी टू आंसर. और उसको समझ में ही नहीं आ रहा था कि ये ऐसे कैसे हो गया कि वो ऊपर रहता है, अभी नीचे कैसे आ रहा है. और कोई मतलब उसके बाकी के फ्रेंड्स बोल रहे थे कि स्टार फिश खाते भी है कोई लोग, तो वो स्टार कैसे खाते है, वो तो ब्लिंक करता है. Yes, वो तो ब्लिंक करता है. शी वॉज वेरी वरीड, मतलब उसको समझ में नहीं आ रहा था. तो फाइनली मैंने उसको बिठा के समझाया. तो वो उस वक्त मुझे इतना नहीं समझा, लेकिन अभी मैंने जब आपका सेशन अटेंड किया कि आप बोल रहे हैं कि आउटडोर विजिट्स इम्पोर्टेंट है,
तो ऐसे छोटे छोटे जो है वो क्लियर हो जाते हैं. यस या सच अमेजिंग एग्जांपल. बहुत ही इम्पोर्टेंट एग्जांपल है क्योंकि हम लोग क्योंकि उसके मन में ये लाइफ टाइम रहता कि वो ये स्टार और वो स्टार एक ही है. बराबर उसके ये जो डिफिकल्टीज है वो क्लियर नहीं हो जाती अगर मैंने उसको उधर नहीं लिया लेके गई होती या मतलब वॉट एवर इट इज. सो मुझे भी समझा कि आउटडोर जाना इम्पोर्टेंट है. वही मैं कह रहा था कि इस तरह का सिचुएशन अगर हम लोग घर में क्रिएट करना चाहे तो शायद से नहीं कर पाते. पॉसिबली हमें शायद से दिमाग में भी नहीं आता कि इस तरह के बच्चे सोच भी सकते हैं. दे आर लाइक फार मोर क्रिएटिव देन अस. तो हम लोग उतना जितना उनको एक्सपोजर देंगे जितने विजिट्स उनसे करवाएंगे उतना वो अलग अलग चीजों के बारे में सोचते हैं. एंड देन द स्पेसिफिक एग्जांपल यू मेंशन दैट इज अबाउट कंसेप्ट फॉर्मेशन. तो कंसेप्ट फॉर्मेशन बेसिकली यही है कि मैं एक कंसेप्ट बना लेता हूँ और फिर मुझे पता चलता है कि मैं वो एक फ्रेम है उस फ्रेम के थ्रू सारी चीजें देखता हूँ. तो उनके लिए बच्चे के लिए लिटिल स्टार एक कंसेप्ट बन गया है. नाउ व्हेन दे सी द सेम थिंग्स इन अदर फॉर्म then they start realizing कि अरे इसको इस तरह से भी देखा जा सकता है. stars are just not in sky, वो जमीन पे भी हो सकता है. starship अलग अलग चीजों में भी दिख सकता है. तो मेरे लिए वो एक बहुत important चीज है कि बच्चों को हमेशा से formed जो भी concept है उसके apart from that कुछ तो अलग चीज में देखने की जरूरत है. और वो मेरे ख्याल से exposure basis में दिखती है. very great example I would say. it's like amazing. I must say Anvi is like really lucky to get this kind of exposure. And I'm very sure कि अगर कोकन में गए थे तो आपने उसको सी दिखाया होगा. उसको तब पानी क्या होता है मतलब नल से आने वाला पानी नदी में देखने वाला पानी और सी में देखने वाले पानी में बहुत डिफरेंस है. तो मेरे आई एम वेरी श्योर कि उसने वो भी एक चीज समझी होगी. तो आई एम वेरी श्योर कि बहुत अलग तरीके से उसको एक एनवायरमेंट मिला होगा. ग्रेट ग्रेट यस. और कोई शेयर करना चाहेगा? एनीबडी एल्स वुड लाइक टू शेयर? Okay, so let's move ahead. We are already like running short of time. So very quickly, we'll just try to discuss few things. So अभी हमने जैसे प्रोजेक्ट तनीश जी ने शेयर किया उनका आउटडोर विजिट का एक्सपीरियंस. तो इस तरह से आपने भी काफी आउटडोर विजिट्स ऑलरेडी किए होंगे. तो मुझे मैं से सोच रहा था कि हम लोग लेट्स डू अ क्विक एक्टिविटी कि जिसके अंदर हम लोग ये करते हैं कि हम लोग लेट्स डिसाइड कि हम लोग क्या क्या प्रिपरेशन कर सकते हैं अगर हमें आउटडोर जाना है तो हमें अगर विजिट करनी है तो हम लोग किस तरह से प्रिपरेशन कर सकते हैं. सो स्पेसिफिकली आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट के हमने खुद के लिए क्या प्लान करना चाहिए. आई एम टॉकिंग इट फ्रॉम द चाइल्ड पर्सपेक्टिव कि मुझे बच्चों के लिए क्या प्रिपरेशन करने की जरूरत है. ठीक है तो उस पर्सपेक्टिव से मैंने कुछ दो पॉइंट्स लिखे हैं बट आई जस्ट वॉन्ट टू लिसन इट फ्रॉम यू एज वेल. मैं आप सब लोगों से सुनना चाह रहा था कि हम लोग क्या क्या प्रिपरेशन कर सकते हैं. तो सबसे पहले जो मैंने पॉइंट हाईलाइट किया था दैट वाज अबाउट दी अगर हमें पॉसिबल है तो हमने जिस लोकेशन पे हमें एक्सपोजर विजिट करना है उस लोकेशन पे हमने खुद पहले जाना चाहिए. सो वी शुड ट्राई टू असेस द रिस्क इन्वॉल्व्ड व्हाट आर द पॉसिबिलिटीज व्हाट आर द अपॉर्चुनिटीज वी कैन क्रिएट. सो उन सब चीजों के लिए हमें अगर पॉसिबल है तो हमें एज अ पेरेंट अडल्ट हमें जाके पहले उस चीज को समझना है उस लोकेशन को समझना है. दैट इज वन एस्पेक्ट. सेकेंडली मेरे ख्याल से हमें पास में एजेंडा होना चाहिए. एजेंडा किस तरह से तो हमें ये क्लियर होना चाहिए कि हम बच्चों को क्या समझाना चाह रहे हैं. जैसे आज हम लोग सिंहगढ़ गए थे तो मेरे लिए एक प्राइम एजेंडा ये था कि उनके डिस्कशन में हमेशा बच्चे बहुत बार मेरे बच्चे बहुत बार जंगल के बारे में बात कर रहे थे और जंगल ये सारी चीज़ हमने उनको कभी एज सच इंट्रोड्यूस नहीं कराई थी. तो मेरे लिए आज विजिट के दरमियान वो एक प्राइम एजेंडा था कि मैं मेरे बच्चों को जंगल क्या होता है ये समझाऊं. ठीक है तो उसके अंदर जिस तरह से हम लोग रोड होते हैं यहाँ पे तो उस तरह से रोड नहीं है या हमें ट्रीज होती है जंगल में एक अलग तरह के से. तो ये सारी चीज़ें हमें उनको इंट्रोड्यूस करानी थी. सो वी प्रिपेयर्ड एजेंडा बिफोर आवर एक्सपोजर विजिट. सो एनी अदर प्रिपरेशन रिक्वायर्ड? क्या लगता है आपको क्या क्या प्रिपरेशन की जरूरत है? विल डिस्कस दिस पर्टिकुलर पॉइंट एंड देन विल कम टू
टू थ्री डिस्कशन अबाउट एक्सपोजर विजिट्स, ठीक है, टू थ्री एक्टिविटीज विल डिस्कस एंड देन आफ्टर दैट विल स्टॉप फॉर टुडे. सो एनीबडी वुड लाइक टू शेयर कि क्या क्या प्रिपरेशन हो सकता है. Or otherwise, let's do one thing. We are already running short of time. I'll share this particular slide in our group, okay, on our WhatsApp group, and then I'll invite your suggestions. कि हम लोग ने क्या-क्या preparation करना चाहिए. तो all parents can share their experiences and their planning strategies. वो क्या-क्या prepare करते हैं before going for the exposure visit. So we'll continue this particular discussion on our WhatsApp group. Let me just directly come to possibilities of activities. So हम लोग क्या-क्या कर सकते हैं. So this is like the very common one. Very easily possible, you can go to gardens. You can take a child to garden and then वहाँ पे आप लोग काफी सारी चीजें कर सकते हो. Obviously physical developments के हिसाब से तो काफी सारी चीजें possible है, but apart from that as well, वहाँ पे बहुत सारी opportunities आपके बच्चों के लिए available हो सकती है. Just a while back, Prajakta was sharing about the beach पे visit करने की चीज. तो ये एक मेरे ख्याल से पॉसिबिलिटी. यू कैन देन इंट्रोड्यूस देम विद बीचेस, यू कैन टेल देम अबाउट द सी, यू कैन टेल देम अबाउट दिस डिफरेंट हैबिटेट ओवर देयर, यू कैन टेल अबाउट द वहाँ पे सैंड अलग तरीके से. तो ये सारी चीजें वहाँ पे आप इंट्रोड्यूस करा सकते हो. ये कुछ चीजें हैं कि आप उनको किसी ऐसी जगह पे लेके जा सकते हो कि जहाँ पे उनको अलग अलग एनिमल्स या बर्ड्स देखने के लिए मिले, ठीक है. कुछ सेंचुरी हो सकता है या यू कैन टेक देम टू सम गार्डन वेयर दे गेट टू सी वेरियस एनिमल्स. सो दैट इज वन पॉसिबिलिटी. दिस इज लाइक वन अनदर पॉसिबिलिटी. यू कैन टेक देम टू रेलवे स्टेशंस. समटाइम्स मोस्ट ऑफ द टाइम्स ये सारी चीजें अपने दिमाग में नहीं आती कि हमें एक्सपोजर विजिट्स के लिए ऐसी जगह पे भी ले जा सकते हैं क्या. श्योरली यू कैन टेक देम टू रेलवे स्टेशंस, यू कैन टेक देम टू एयरपोर्ट्स, यू कैन टेक देम टू बस स्टेशंस, ठीक है. Take them to these kind of locations and then help them understand कि transport facilities होती है तो वो क्यों होती है, उसके क्या मायने हैं, क्या importance है, उसके अंदर क्या सारी चीजें होती है. जैसे if you take them to railway station, tell them कि वहाँ पे signals होते हैं, वो कैसे चलती है, engine क्या होता है, वो क्यों जरूरी है, अलग अलग bogies क्यों हुए हैं, वो कैसे connected है एक दूसरे से. There are like n number of things you can explain about the railway stations. ठीक है, यू कैन हेल्प देम मेक देम परचेज टिकेट्स, ठीक है, उसके लिए पैसे देने हैं. ये सारी चीजें आप उनके साथ में वहां पे डिस्कस कर सकते हो. ये एक विजिट है जहाँ पे स्टार गेजिंग और इन सब चीजों के लिए आप बच्चों को लेके जा सकते हो. इट्स अ अमेजिंग एक्टिविटी. मेरे ख्याल से आप जितना जल्दी कर सकते हो आपने करना चाहिए. जैसे बच्चों के लिए मेरे ख्याल से 2 साल के बाद में बच्चों को मून सन ये सारी चीजें इंट्रोड्यूस हो जाती है. दे कैन इजिली डिफरेंशिएट बिटवीन दिस टू थिंग्स. बट अपार्ट फ्रॉम दैट बहुत सारे स्टार्स, बहुत सारे लाइक प्लैनेट्स है, ये भी बच्चों को पता होने की जरूरत है. एंड देन स्लोली थ्रू दिस काइंड ऑफ एक्टिविटीज यू कैन इंट्रोड्यूस दैट कंसेप्ट. हमारे लिए हम लोग क्या करते हैं कि जब हम लोग बाहर जाते हैं एंड स्पेसिफिकली ड्यूरिंग नाइट, वी यूज स्काई मैप. तो स्काई मैप इज बेसिकली मोबाइल एप्लीकेशन जो आप यूज करते हो अलग अलग स्टार्स देखने के लिए या अलग अलग प्लैनेट्स देखने के लिए. तो हम लोग नॉर्मली जो भी चीजें हमारे बच्चों को पता है, जैसे उन्हें मून पता है, उन्हें मार्स पता है, सन पता है, तो हम लोग बेसिकली उनको ये सारी चीजें थ्रू स्काई मैप वो दिखाते हैं और उससे फिर दूसरी चीजें कनेक्ट करवाते हैं. तो हमने मून के साथ में जब कुछ एक महीने पहले मून के बाजू में ही मार्स था, तो हमने मून दिखा के उनको मार्स दिखाया, देन वी इंट्रोड्यूस देम विद मार्स. अब हम लोग स्लोली मार्स के बाद में और एक प्लैनेट दिखने लगा है, तो हम लोग स्लोली वो उनको इंट्रोड्यूस कराने की कोशिश कर रहे हैं. तो बेसिकली ड्यूरिंग एक्सपोजर विजिट्स यू कैन ट्राई टू हेल्प देम कनेक्ट विद द वेरियस प्लैनेट्स एंड स्टार्स. यू कैन इंट्रोड्यूस दैट वोकैबुलरी, लेट देम अंडरस्टैंड कि वो सारी चीजें होती क्या है. दे माइट नॉट बी इन पोजिशन टू अंडरस्टैंड द इम्पोर्टेंस ऑफ ऑल दोज थिंग्स, बट अगर वोकैबुलरी इंट्रोड्यूस हो जाती है उनको इतना तो पता चले कि प्लैनेट अलग है और स्टार अलग है. स्टार ट्विंकल ट्विंकल करता है बट प्लैनेट नहीं करता है. नाउ हम लोग अभी ये नहीं डिस्कस कर रहे कि उसका रिफ्लेक्शन होगा फिर वो दिखेगा, अगर नहीं होगा तो नहीं दिखेगा. वी आर नॉट डिस्कसिंग ऑल दोज थिंग्स. बट अगर उनको स्टार और प्लैनेट अलग है ये चीज भी पता चल जाती है, तो देन when they grow up, you'll be in position to tell them के actually ये दो चीजें अलग क्यों हैं, ठीक है? तो उसका introduction अभी से हो सकता है.
दीज आर फ्यू एक्टिविटीज यू कैन डू, जिसके अंदर बच्चे पॉन्ड्स में जाके कुछ चीजें कलेक्ट करे या उसको क्लीन अप करने की कोशिश करे, इस तरह से पॉसिबिलिटीज है. देन यू कैन टेक देम टू हिस्टोरिकल प्लेसेस, वेरी इंपॉर्टेंट. यू शुड यू मस्ट डू दिस पर्टिकुलर थिंग, क्योंकि बच्चों को हिस्ट्री कुछ होता है. बच्चे के लिए टाइम स्पैन ये बहुत क्रिटिकल कंसेप्ट है. लोगों को लगता है कि बच्चों को हम लोग अगर वॉच दिखाएंगे तो दे विल स्टार्ट अंडरस्टैंडिंग टाइम. नो, इट्स नॉट पॉसिबल. दे नीड लॉट ऑफ टाइम, लॉट ऑफ डेप्थ टू अंडरस्टैंड के टाइम वेरिएशन होता है. और वो टाइम वेरिएशन समझाने के लिए मेरे ख्याल से हिस्टोरिकल प्लेसेस को विजिट करना इट्स रियली गुड. So during initial visits, you might not be in position to tell them historical incidences. वो possible नहीं है. You tell them in the form of story. जैसे हम लोग normally शिवाजी के बारे में काफी discuss करते हैं, because we come from Maharashtra and then specific region के जहाँ पे she was there. तो हम लोग यहाँ पे बहुत ज़्यादा discuss करते हैं कि शिवाजी की stories क्या थी, ठीक है? How he used to fight and all those things. तो वो एक important है. Then slowly you decide to put it in the chronological order. के शिवाजी थे, उनके पिताजी ये थे, उनके बच्चे का नाम ये था, एंड देन यू डिफरेंशिएट दो इंसिडेंसेस. तो ड्यूरिंग विजिट टू योर हिस्टोरिकल प्लेसेस यू बेसिकली डिस्कस ऑल दोज आइडियाज, राइट? एंड देन यू डिस्कस अबाउट द क्रोनोलॉजी, यू डिस्कस अबाउट द टाइम स्पैन, एंड देन यू इंट्रोड्यूस ऑल दोज कॉन्सेप्ट्स टू चाइल्ड, राइट? ऑब्वियसली दीज आर लाइक फन एक्टिविटीज. अगर इस तरह से कुछ रूटीन छोड़ के कुछ अलग अगर एक्सपोजर मिल सकता है तो दिस काइंड ऑफ एक्टिविटीज आर पॉसिबल, राइट? सो विद दिस लेट मी क्विकली शेयर जस्ट टू मोर एक्टिविटीज विच वी डिड विद आवर चिल्ड्रन, एंड देन विद दैट आई विल स्टॉप. सो वन विजिट विच आई रिसेंटली मेंशन, दैट वाज अबाउट द फायर ब्रिगेड ऑफिस विजिट. ओके, नाउ मैं जब ये बोलने लगता हूँ तो नॉर्मली पीपल आस्क मी हाउ ओल्ड आर माई चाइल्ड, वो कितने एज है उनका. तो ईदा और ईवा 2.5 साल के हैं, ठीक है? इन द सेंस 2 इयर्स एंड 2.5 ईयर ओल्ड. उनके लिए भी ये सारी विजिट्स बहुत जरूरी है. बेसिकली हाउ इट ट्रिगर्ड कि उनके पास में टॉयज है, उस टॉयज में एक फायर इंजन है, एंड देन ईदा रियली लाइक दैट पर्टिकुलर इंजन. So we decided कि अगर इसके पास में फायर इंजन है तो हमें वो उसको दिखाना चाहिए कि रियल फायर इंजन कैसे दिखता है और वो क्या करता है, कहाँ पे रहता है, कहाँ से कहाँ पर जाता है. तो फॉर दैट पर्पज वी डिसाइडेड टू टेक देम टू फायर ब्रिगेड ऑफिस. वहां पे जाने के बाद में वन इम्पॉर्टेंट थिंग वी डिड इज हमने उनके साथ में जितना भी वोकैबुलरी होता है अबाउट फायर इंजन और उन सब इंसिडेंसेस के बारे में वो सारी डिस्कस की. जैसे आग लगती है, फायर इंजन होता है, उसके अंदर पानी होता है, उसके अंदर नोजल है जिससे वो फोर्सफुली पानी बाहर आता है, ठीक है? सो वी बेसिकली डिस्कस ऑल दोज वोकैबुलरी. ऑब्वियसली हमने अभी तक उतना एक्सप्लोर नहीं कर पाए, शायद से हमें और एक दो विजिट्स करने की जरूरत है, बट द प्लान इज कि हमको उनको सारी वोकैबुलरी इंट्रोड्यूस करानी है, उनको कंसेप्ट्स बताने हैं, ठीक है? कंसेप्ट्स में क्या है कि जैसे पानी डालने से आग बुझ सकती है. नाउ दिस इज वन कंसेप्ट. नाउ वी नीड टू इंट्रोड्यूस दैट कंसेप्ट टू अवर चाइल्ड, ठीक है? उस पर्टिकुलर पर्पस के लिए हम लोग वहां पे ये सारे आइडियाज, ये सारे कंसेप्ट डिस्कस करेंगे. नोजल अगर लगाते हैं तो उससे पानी फोर्सफुली बाहर आता है, दिस इज अनदर कंसेप्ट, ठीक है? अगर हमें लोगों को डायरेक्शन करके देने तो उसके लिए देर आर लाइक वेरियस काइंड ऑफ साउंड्स वी कैन मेक, देर इज अ सायरन इन इट, ठीक है? तो हम लोग उस बारे में बता रहे हैं. तो बेसिकली देर आर वेरियस कॉन्सेप्ट्स व्हिच वी नीड टू इंट्रोड्यूस आवर चाइल्ड, ठीक है? तो फर्स्ट थिंग आई मेंशन अबाउट वोकैबुलरी, सेकंडली आई एम मेंशनिंग अबाउट द कॉन्सेप्ट फॉर्मेशंस, इंट्रोड्यूसिंग देम विद वेरियस कॉन्सेप्ट्स, एंड देन अदर एस्पेक्ट इज डिस्कसिंग अबाउट द मेकिंग देम इंटरैक्ट विद पीपल ओवर देयर, ओके? सो देर आर वेरियस प्रोफेशंस, तो व्हाट दे एग्जैक्टली डू, एंड देन वी help them go and meet those people, help them interact with people, help them create their own sentences. तो बच्चे जाके पूछते हैं उनसे, पूछना है तो exactly सवाल frame करना है तो वो किस तरह से होना चाहिए, ठीक है? How to form questions, वो भी बच्चों को वहाँ पे फिर particular चीज पता चलती है. तो basically it's all about overall development, ठीक है? तो वो एक चीज. Now second example is about a recent visit to
टू अ स्पोर्ट्स सेंटर. ठीक है, वी रियलाइज कि हमने घर पे बास्केटबॉल के लिए एक बास्केट लगाया है एंड दे डू हैव देयर बास्केटबॉल विद देम. ऑब्वियसली दे कीप ट्राइंग टू बास्केट इट बट दे आर फाइंडिंग इट डिफिकल्ट. एंड देन देयर आइडिया इज कि अगर मैं बास्केट जहां पर है वहां तक अगर जब हाथ पहुंचने लगेगा तो ही मैं बास्केट कर सकता हूँ. देन आई रियलाइज कि अगर उनको ये बताना है कि बास्केट्स बहुत ऊपर होती है एंड नॉर्मली पीपल थ्रो बॉल्स टू पुट इट इन द बास्केट, तो वो अगर चीज इंट्रोड्यूस कराना है तो उन्हें कहीं ना कहीं बास्केटबॉल कैसे रियली प्ले करते हैं, किस तरह से खेलते हैं, वो दिखाने की जरूरत है. तो फॉर दैट पर्पस देन वी टेक देम टू टुक देम टू अ स्पोर्ट्स सेंटर और वहां पे हमने उनको बास्केटबॉल कैसे खेला जाता है वो दिखाने की कोशिश की. राइट, तो उसके अंदर इफ देन एज आई मेंशन उसका भी पूरा वोकैबुलरी आ गया, उसके भी कॉन्सेप्ट्स आ गए. ठीक है, वन इंपॉर्टेंट थिंग इट लाइक इट इंट्रोड्यूस्ड इज कि स्पोर्ट्स इज अ प्लान एक्टिविटी. नॉर्मली हाउ वी डिफरेंशिएट बिटवीन प्ले गेम्स एंड स्पोर्ट्स, सो स्पोर्ट्स इज बेसिकली जस्ट ड्रिवन बाय सर्टेन रूल्स, देयर आर सर्टेन डिफाइंड बाउंड्रीज टू स्पोर्ट्स. प्ले डोंट हैव स्पेसिफिक बाउंड्रीज, इट्स बेसिकली लाइक यू गो एंजॉय, यू डू इट फॉर फन. राइट, तो बच्चों को वो एक चीज इंट्रोड्यूस हुई कि वहां पे कुछ तो चीजें ऐसी हो रही है जो ऑलरेडी प्लान्ड है. राइट, कुछ लोग शुरुआत करते हैं देन अदर्स कम, अदर्स ट्राई टू पुल द बॉल, दे थ्रो इट. ठीक है, तो ये सारी चीजें उनको वहां पे इंट्रोड्यूस हुई. नाउ शायद से जब वो थोड़े बड़े होंगे तब वो स्पोर्ट्स को खुद ब खुद खेलने लगेंगे, दे विल एंगेज विद दैट स्पोर्ट. एंड देन नाउ वी आर लाइक आफ्टर कमिंग बैक होम वी आर टेलिंग देम कि आपको बास्केट दूर से करना है. ठीक है, तो इस तरह से मेरे ख्याल से ये एक चीज जरूरी है कि जब भी आप एक्सपोजर विजिट्स के लिए जाते हो तो यू बेसिकली यू शुड हैव एजेंडा. आपको पता होना चाहिए कि मुझे बच्चों को क्या इंट्रोड्यूस कराना है. ठीक है, वहां पे जाने के बाद में सबसे ज्यादा वोकैबुलरी यूज करनी है, हमने बाकी लोगों से इंटरेक्ट करने का मौका देना है, उनको अलग अलग इमोशनल अप एंड डाउन से उभरने के लिए हेल्प करनी है. तो ये सारी चीजें हम लोग एक्टिविटीज के दरमियान कर सकते हैं. आई गेस लाइक आई एम स्पीकिंग फॉर अ लॉन्ग, देयर आर लाइक लास्ट 4 मिनट्स इन आवर हैंड. I just want to invite your suggestions. Aapko kuch queries puchni hai to that is also possible. But if you want to share something, I would like to invite that as well. Pratibha, please. Mi vaade anubhav sangte balwadi se. Apan te sports cha manala na. Aiku yeta na. Hello, aiku yeta. हो ऐकू येतं. हो, बालवाडीमध्ये मी घेतलेले दोन हे सांगते. ते समाजसेवकाबद्दल त्यांना सांगितलं होतं पोलीस काय करतात, नंतर धोबी काय करतो, आणि आम्ही त्यांना पोलीस स्टेशनला घेऊन गेलो होतो पालक आणि आम्ही. तिथं ते पोलिसांना म्हणाले पोलीस चोराला पकडतात, म्हणजे तो कॉन्सेप्ट क्लिअर झाला. आणि दुसरं आम्ही दोरी स्पोर्ट्स सांगते, पाच सांगते, दोरी बांधून त्याला गाठी आणि त्याला धरून त्या गाठीमध्ये पाय हे करून बेचक्यामध्ये पाय हे करून त्यांनी वर चढायचं आणि सेफ्टीसाठी आम्ही राहत होतो. हा एक स्पोर्ट साठी हे होत. आणि तिसरं आम्ही चपला ओळीना रोज लावायचो आणि हळदी कुंकवाचा आला 6 महिन्यांनी चपला सगळ्यांनी ओळीत लावायचं, सांगायचं तरी नाही, रोज सगळ्यांनी चपला लावायचा. आणि एक मुलगा मोहित म्हणून होता, तो हळदी कुंकवाला घरी गेल्यानंतर सर्व आलेल्या महिलांना चपला रांगेत लावायला लागली. त्याचं एवढं कौतुक झालं की असं कसं करतात, मी आमच्या बालवाडीत करतात म्हणाले, कुणी चपला वेड्यावाटला टाकायचा नाही. हे एक नकळत कळत नकळत आई वडिलांना किंवा तिथल्या पालकांनाही त्याचं हे झालं. अशा प्रकारचे तुम्ही सांगितलेले अनेक प्रयोग मी हिच्यासाठी केलेच आहेत. ती आता मोठी आहे, बास्केट बॉलचा हा प्रयोग खूप छान आहे, मुलांना खूप आवडतो. नक्कीच छान. येस, थँक्यू प्रतिभा मॅडम, तुमच्याकडे नेहमी आम्हाला काहीतरी एक वेगळं शिकायला मिळतं. थँक्यू. मुलगी मोठी आहे माझी, येस ती ते ऐकत असते, केलेलं तिला आठवत होते आपलं शास्त्र थोडस. हॅलो, येस आनंद होतो. येस थँक्यू मॅडम. येस, अजून कोणाला काही शेअर करायचंय? प्रतिभा मॅडम ने जसा अनुभव शेअर केला, वैसे किसी के और कुछ शेअर करना है? अदरवाइज हम लोग रुकते हैं.
क्योंकि ऑलरेडी हम लोग 1.5 घंटे से बात कर रहे हैं. थैंक्स एवरीबॉडी, थैंक्स अ लॉट फॉर ज्वाइनिंग. बहुत अच्छा लगा, हमने एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पे आज डिस्कशन किया. स्पेस टॉक्स में हम लोग एवरी संडे 11 o'clock मिलते हैं और ऑल पेरेंट्स, टीचर्स एंड पैरा टीचर्स वी डिस्कस वेरियस एस्पेक्ट्स ऑफ चाइल्ड डेवलपमेंट. और जितना भी फीडबैक आ रहा है सबने बहुत पॉजिटिव लाइक फीडबैक दिया है कि इससे उनके भी चाइल्ड डेवलपमेंट के वेरियस एस्पेक्ट्स क्या होते हैं वो समझने में बहुत हेल्प हो रही है और उन्हें भी बहुत मजा आ रहा है. आई एम रियली हैप्पी. ठीक है, तो हम लोग एवरी संडे 11 o'clock मिला करेंगे. एंड देन लेट्स नॉट कीप इट एज अ मोनोलॉग, सिर्फ मैं बता रहा हूँ और बाकी सब लोग सुन रहे हैं. ये उससे ज्यादा मुझे अच्छा लगेगा कि सब लोग शेयर कर रहे हैं. आई वुड लाइक टू लिसन एक्सपीरियंसेस फ्रॉम ऑल द पेरेंट्स एंड टीचर्स. ठीक है, तो नेक्स्ट संडे मिलते हैं विथ न्यू टॉपिक. थैंक यू, थैंक्स अ लॉट फॉर ज्वाइनिंग. बाय बाय. थैंक यू.